हेलो सबने ओम नमः शिवाय नारायण सदी मेलड़ी धाम वडोदराना आंगणे परम वंदनीय गिरिबापूनी शिव कथाना प्रारंभिक तबक्का में आप सौनू हृदयना उमळका साथे भावभीनू स्वागत करता आनंदनी लागणी अनुभवू छू। हिमालयनी तळेटीमां जाने के एक सोनाना सूरजनो उदय थयो होय एवी गौरव क्षण आजे देगाम शहेरना आंगणे आवी छे। एक क्षणना साक्षी बनवा माटे हूँ अने समग्र देगामनी जनता गौरव अने धन्यनी क्षण क्षण अनुभवीए छीए। आटली धोमधकती गर्मीनी अंदर परम वंदनीय गिरिबापूना स्वमुखे शिव कथा सांभळवा माटे आटली मोटी संख्यामां ज्यारे श्रोतागण उपस्थित होय त्यारे स्वाभाविक छे के पवित्र रामनवमीनो दिवस अने प्रभु ईश्वर प्रत्ये आपणी अतूट श्रद्धा એ ગૌરવની ઝાંખી અનુભવનો અનુભવ કરાવે છે। આજના પવિત્ર દિવસે સુંદર અને સરસ મજાનું રળિયામણું આયોજન એમએસ ગ્રુપ દ્વારા જે કરવામાં આવ્યું છે તે હૃદયના એક ઉમળકામાં મોટી નોંધ લેવાતી હોય તેવું એક પ્રતીતિ થાય છે। તેમાંય ખાસ કરીને ભુવાશ્રી જગદીશભાઈનો એક પ્રબુદ્ધ સંકલ્પ કે મારા આંગણે એક ધર્મનું મોટું કાર્ય થાય અને આપણે એમાં માત્ર નિમિત્ત બનીએ એવી ગૌરવન્વિત ક્ષણ આજે છાપડી છે। તો ગિરિબાપુ આપના માધ્યમથી હું ચોક્કસપણે આ ગ્રુપને કહેવા માગું છું કે આ શહેરની જનતાને એક રૂડો અવસર આપે આપ્યો છે તે બદલ આ શહેરની જનતા આપનો હૃદયપૂર્વક આભાર માને છે। આપની ગૌરવન્વિત વાણી વર્ષોથી ગવાય છે અને એ વાણી હું વારંવાર યુટ્યુબના માધ્યમથી બાપુ એ જોતો હોઉં ત્યારે એવું ચોક્કસપણે કહી શકું કે મહાદેવે આપના ઉપર બહુ મોટી કૃપા કરી છે। આપને તો અમે ખૂબ નાના હતા ત્યારથી ઓળખીએ છીએ, જાણીએ છીએ, આપને માણીએ છીએ અને આપ પ્રભુ ભક્તિનું જે કામ કરી અને દરેક ઘર સુધી શિવના વિચારો પહોંચાડો છો એ એક વ્યક્તિ તરીકે, એક આપના વિસ્તારના નાગરિક તરીકે ખૂબ જ આનંદ અને ગૌરવની લાગણી અનુભવું છું। ભગવાન ભોળાનાથને પ્રાર્થના કરું કે આપની આ જે વિચારમુખની વાણી છે વર્ષો સુધી ગવાય અને અસંખ્ય લોકોના જીવનની અંદર ખૂબ મોટા પરિવર્તનો લાવે એવી મહાદેવના ચરણોમાં વંદન કરું છું, પ્રાર્થના કરું છું અને આજના શુભ દિને મને બે શબ્દ બોલવાનો આપ દ્વારા જે અવસર આપવામાં આવ્યો છે તેને હું મારા જીવનની ખૂબ મોટી ધન્ય ક્ષણ ગણું છું, આપનો હૃદયપૂર્વક આભાર માનું છું, ધન્યવાદ। સાથે સાથે સોલા ભાગવત વિદ્યાપીઠના વિદ્યાર્થી અને દેગામના એક સંનિષ્ઠ શાસ્ત્રી એવા પ્રજ્ઞેશભાઈ જોશી પણ આપણી સાથે ઉપસ્થિત છે। એક ઉમદું વ્યક્તિત્વ છે, સારા શ્રીમદ ભાગવત કથાકાર છે, તેમને પણ હું બે મિનિટ માટે શિવકથાના પ્રાસંગિક પ્રવચન માટે વિનંતી કરું છું। આદરણીય શાસ્ત્રી શ્રી પ્રજ્ઞેશભાઈ જોશી, હરિ ઓમ વિશ્વાનિ દેવ સવિતુર દુરિતાનિ પરાશુભ યદ ભદ્રં તન્ આશુભ
ओंकारं बिंदु संयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। मंचस्थ विराजित पूज्य गिरिबापूना चरणों में सादर दंडवत प्रणाम। शिव महापुराण ग्रंथ जी ना चरणों में दंडवत प्रणाम। दहेगाम नु आजे परम सौभाग्य छे के जेमने श्रवण करवानो अवसर भगवान शिवनी आपड़ा उपर अनन्य कृपा होय त्यारे प्राप्त थाय छे। गिरिबापू आज दहेगाम ना आंगणे पधार्या छे। बापू ने खूब ताळियो थी आपणे वधावीए अने खूब बापूनो आपणे एवुं कहेवाय के बापूना आशीर्वचनो लाभ प्राप्त करिए। जेमणे आ कथानुं आयोजन कर्युं छे एबा जगाभाई भुवाजी थी लई अने दरेक जे आयोजको छे ए बहु बड़भागी छे, कारण के शिव कथा सांभळवी ए भाग्यनी वात छे। शिव कथाने श्रवण करवी ए भाग्यनी वात छे, पण शिव कथाना यजमान बनवू ने ए तो सौभाग्यनी वात छे। एटले તાળીઓથી આપણે આયોજક મિત્રોને ખૂબ વધાવીએ કે તમે આ બહુ મોટું સત્કર્મ કર્યું છે। અનેક જન્મના પુણ્ય હોય ને અને આ પુણ્યના પ્રતાપે જ તમને આ શિવ કથાના યજમાનનું ફળ પ્રાપ્ત થયું છે। તો શિવ મહાદેવ વિશે ઘણું બધું કહી શકાય હે। આદિ કથાના વક્તા જ ભગવાન શિવ છે। રામચરિત માનસની અંદર તુલસીદાસજી મહારાજે પણ ઉલ્લેખ કર્યો છે કે રચી માનસ રચી મહેશ નિજ માનસ રાખા અવસર આઈ। માતાજીને સ્વયં પ્રથમ કથા શ્રવણ કરાવનાર હોય તો એ દેવાદિદેવ મહાદેવ છે। ભગવાન શ્રીમદ ભાગવતના રચયિતા વ્યાસ મુનિ છે, પણ એમના વક્તા સુખદેવજી મહારાજ છે અને શ્રોતા પરીક્ષિત મહારાજ છે। એવી રીતે ભગવાન શિવ અને માં જગદંબા, કારણ કે આદિ અનાદિ દેવ છે। ભવાની શંકરો વદે શ્રદ્ધા વિશ્વાસ રૂપિણૌ યાભ્યં વિના ન પશ્યંતિ સિદ્ધા સ્વાંતસ્તમીશ્વરૌ વાગર્થા વિવ સંપૃક્તો વાગર્થા પ્રતિપત્તય જગતઃ પિતરૌ વંદે પાર્વતી પરમેશ્વર। આ જગતના આદિ અનાદિ માતા પિતા ભગવાન શિવ અને પાર્વતી છે, અને 18 પુરાણ વ્યાસ મુનિએ રચ્યા છે, પણ વ્યાસ મુનિ પોતે ક્યાંય વક્તા નથી બન્યા। પણ આ શિવ પુરાણ એવો ગ્રંથ છે કે જેમના રચયિતા પણ વ્યાસજી છે, જેમના વક્તા પણ વ્યાસજી છે, જેમના શ્રોતા જન્મેજય મહારાજ છે, જે પરીક્ષિત રાજાના સુપુત્ર છે। તો એવું આ દિવ્ય કથામૃત અનન્ય જન્મના આપણા પુણ્ય હોય ત્યારે આપણને પ્રાપ્ત થાય છે। બાપુના ચરણોમાં સાદર વંદન કરું છું। દહેગામની ધરતી આજ પાવન થઈ ગઈ બાપુ આપના આવવાથી, કારણ કે યુટ્યુબમાં અવારનવાર આપણે શ્રવણ કરીએ ગિરિબાપુ ગિરિબાપુ, અને અમને જાણનું મુહૂર્ત લીધું ત્યારનો અમને આનંદ થયો કે આજ બાપુ અહીંયા પધારે સ્વયં। જ્યારે જગાભાઈ એ ગ્રુપે વાત કરી કે ગિરિબાપુની કથા દેશે, શું વાત છે! મેં કીધું ભાઈ આ તો દહેગામની ધરા અને દહેગામની આ ધરતીનો પ્રતાપ છે, અને આવા જેમ ગંગાને લાવનાર ભગીરથ મહારાજ હતા ને એવી રીતે આ કથાને લાવનારા એમએસ ગ્રુપ છે। તો એમને ફરી ફરી તાળીઓથી વધાવીએ। વધારે સમય નથી લેતો, કથાનો પ્રથમ દિવસ છે, બાપુને સાંભળવા જ આવ્યો છું બરોબર, પણ બાપુની આજ્ઞાથી બે આશીર્વચન કે જે મને આવડ્યું તે રજૂ કર્યું છે। ફરી પાછો બાપુના ચરણોમાં સાદર વંદન કરું છું, શિવપુરાણ ગ્રંથના ચરણોમાં સાદર વંદન કરું છું। આજ આનંદ, આજ ઉસરંગ, આજ નયનોમાં ને સખી અમારે આંગણે, આજ કંચન વર્ષો, મેં ખૂબ લાભ લેજો। દરેક શ્રોતાજનોને કહું છું કે આવો અવસર વારંવાર મળશે નહીં, ખૂબ લાભ લેજો અને ખૂબ કથાનું શ્રવણ કરજો। બોલીએ રામેશ્વર મહાદેવ કી જય, નમ પાર્વતી પતય હર હર મહાદેવ હર।
શિવ મહાપ્રણ કથામાં આપ સભી આપ સૌનો હૃદયથી સ્વાગત છે. શ્રી નારાયણે માતા મેલડીના સાનિધ્યમાં આપ સભી કે સાથ ઓર સહયોગ કે દ્વારા દિવ્ય ઓર ભવ્ય શિવ મહાપ્રણ કથા કા આયોજન હુઆ હૈ. એ સંપૂર્ણ હમારે ભુવાશ્રી જગદીશ ભાઈ કી તપસ્યા કા ફલ હૈ. સુબહ મેં યહાં માતાજી કે દર્શન કે લીએ મેં આયા થા ઓર ભુવાશ્રી કે નિવાસ સ્થાન પર મેં ગયા થા. મિલકર બહુત ખુશી હુઈ. મને પણ એ જ પ્રશ્ન થતો હતો કે ગામથી એટલું દૂર છે, 40, 41, 42 ડિગ્રી તાપમાન છે, તો પણ તમે આટલી મોટી સંખ્યામાં શિવ મહાપ્રણ કથામાં ઉપસ્થિત છો. બહુ હૃદયથી આપ સૌનું હું સ્વાગત કરું છું. બહુ હૃદયથી અમારા પ્રણામ. આપ સૌ જાણો છો તે રીતે મોટા દડવા સૌરાષ્ટ્રમાં કથાને વિરામ આપ્યું. સુંદર ભવ્ય દિવ્ય આયોજન હતું. એ સંપૂર્ણ આયોજનના માર્ગદર્શક અમારે ભવનાથ ગિરનાર જૂનાગઢ અવધૂત આશ્રમના મહંતશ્રી ઓર અખિલ ભારતીય સંત સમયજી સમિતિ ગુજરાત પ્રદેશના ઉપાધ્યક્ષ પરમપૂજ્ય પરમવંદનીય મહાદેવગીરી બાપુના માર્ગદર્શન નીચે બહુ સરળ વિદ્વાન જ્ઞાની સાધુ હતા મહાદેવગીરીજી. શિવ મહાપ્રણ કથાને સફળ બનાવવા માટે તેમણે ખૂબ પ્રયાસ કર્યો. નવરાત્રિ ચાલતી હતી તો જૂનાગઢથી રોજ અપડાઉન કરતા હતા અને કથા સાંગોપાંગ નિર્વિઘ્ને કેવી રીતે પૂર્ણ થાય તેની સંપૂર્ણ જવાબદારી મહાદેવગીરી બાપુ લેતા હતા. બહુ મોટી સંખ્યામાં ભોજન પ્રસાદની વ્યવસ્થા, બહુ જ મોટી સંખ્યામાં, જે રીતે આજે આપણે આ શિવ મહાપ્રણ કથાનો પ્રારંભ કરી રહ્યા છીએ ને, જે વ્યવસ્થા છે એવી સુંદર વ્યવસ્થા. અને એ કથાના જજમાન અમારે શખલિયા પરિવાર હતા, ભૂપતભાઈ, ગુણવંતભાઈ, ચંદુભાઈ, મયુરી ગ્રુપ સુરત, સચિન, આ સૌ આ કથાના મુખ્ય જજમાનશ્રી હતા. ધીંગેશ્વર મહાદેવનું સુંદર સાનિધ્ય હતું. સ્વયંભુ મહાદેવજી હતા, આનંદાસ બાપુની તપસ્થલી હતી. બહુ પ્રાચીન ભગવાન મહાદેવનું સ્થાન હતું ધીંગેશ્વર મહાદેવ, અતિ દિવ્યતાથી ભરેલું સ્થાન હતું. અને નગરના માણસો પણ બહુ જ ભાવિક મહાદેવના ભક્ત કથાપ્રેમી હતા. બહુ જ મોટી સંખ્યામાં સૌએ કથાનો લાભ લીધો. અને સહજજમાન શ્રી અવધ ગ્રુપ મોટા દડવાના રમેશભાઈ તથા ગિરધરભાઈ હતા, એમને પણ કથાને સફળ બનાવવા માટે પૂર્ણ સતર્કતા સાવધાની સાથે ઉપસ્થિત રહી. રાજકીય મહાનુભાવો, સામાજિક મહાનુભાવો, ધર્મક્ષેત્રની અંદર જોડાયેલા દરેક સંતો, બહુ જ મહેમાનો ત્યાં ઉપસ્થિત રહેતા હતા અને સૌનું આગતા સ્વાગતા કરી અને સૌને સન્માનિત કરતા હતા. મહેશદાદા જાની તેના આચાર્યશ્રી હતા અને સંપૂર્ણ કથાનું એન્કરિંગ હાર્દિકભાઈ સોરઠિયા કરતા હતા. અને ગામના પ્રથમ નાગરિક ભૂપતભાઈ વાળા બહુ સરળ માણસ હતા. 200 વર્ષ જૂની તેની હવેલી હતી, કાઠી ક્ષત્રિય, મર્યાદાથી ભરેલું જીવન, પણ બહુ સરળ માણસ હતા ભૂપતભાઈ વાળા. અને કથા કેવી રીતે સફળ જાય એના માટે પૂરી સાવધાની રાખતા હતા. હું કહીને આવ્યો હતો કે ભાઈ હું જાઉં છું દેહગામ કથા કરવા માટે, તો પહેલે દિવસે હું તમને સૌને યાદ કરીશ. તો આજે એમને કથાના પહેલા દિવસે યાદ કરી રહ્યો છું. અને આપણે તો કેટલા ભાગ્યવાન છીએ કે આજે આપણી કથાનો પ્રારંભ થયો શિવ મહાપ્રણ કથા. રામનવમી છે, ચૈત્રી નવરાત્રિનું નવમું નોરતું પણ છે.
રામ જન્મ મહોત્સવ આજે 12 વાગે સવે ઉજવો. કેટલી મોટી મોટી શોભાયાત્રાઓ હર શહેરે હર ગામની અંદર અયોધ્યાની અંદર પણ અસંખ્ય ભગવાનના ભક્તો ઉપસ્થિત રહી રામ જન્મ મહોત્સવને માણતા હતા. આજનો દિવસ નવમી ભૌમબાર મધુમાસ અવધ નવમી તિથિ પણ છે, ભૌમબાર મંગળવાર પણ છે, મધુમાસ ચૈત્ર માસ પણ છે. કેટલો સુંદર યોગ છે. રામનવમી હોય તો મંગળવાર ન હોય, મંગળવાર હોય તો રામનવમી ન હોય, પણ આ વખતે યોગ પ્રાપ્ત થયો છે. ચૈત્ર માસ પણ છે, રામનવમી પણ છે અને મંગળવાર પણ છે. રામ જન્મ ઉત્સવ સવે ઉજવો છે અને આપણે રામનવમીના દિવસે આજે શિવ મહાપણ કથાનો પ્રારંભ કરવાના છે. આ કથાની અંદર જેને સાથ સહયોગ યોગદાન આપ્યું છે તેવા સૌને હૃદયથી હું નામી અનામી સજ્જનોને આદર સાથે બિરદાવું છું. કથાના મુખ્ય જજમાન શ્રી શ્રી નારાયણ મેલડી સંધિધામ વડોદરા દહેગામ, પટેલ શ્રી જગદીશભાઈ દેસાઈભાઈ ભુવાશ્રી, હૃદયથી આપણે સ્વાગત કરીએ છીએ. ભુવાશ્રીને ખૂબ હૃદયથી તાલીઓ વડે પ્રણામ કરીએ છીએ કે એમની તપસ્યાનું ફળ છે, એમની સાધનાનું ફળ છે કે આપણે સૌને ભગવાન મહાદેવની કથા શ્રવણ કરવાનો અવસર પ્રાપ્ત થશે. પટેલ ઈશ્વરભાઈ રતિલાલ ભાઈ, પટેલ શ્રી પરેશભાઈ શિવજીભાઈ, પટેલ શ્રી ભૂપેનભાઈ શિવજીભાઈ, પટેલ શ્રી નીતિનભાઈ રાજેન્દ્રભાઈ જોશી, ભોરાભાઈ ઉમેશભાઈ, પટેલ શ્રી ગૌરાંગભાઈ મહેન્દ્રભાઈ, પટેલ શ્રી સમીરભાઈ મનુભાઈ ઠાકોર, મનુભાઈ ચેહરસિંહ, પટેલ શ્રી અરવિંદભાઈ મનુભાઈ, પધરેલા દરેક મહેમાનો, પ્રજ્ઞેશભાઈ જોશી, નરોત્તમભાઈ પટેલ, આપનું પણ હૃદયથી સ્વાગત છે. કથાના આચાર્ય શ્રી શાસ્ત્રી અમિતભાઈ પંડ્યા, શાસ્ત્રી શ્રી નિકુલભાઈ જાની, આપનો પણ હૃદયથી અમારા પ્રણામ. અમારું નિવાસસ્થાન અતિ સુંદર છે. કોઈપણ શહેર કોઈપણ દેશ દેશાંતરમાં કથા કરવા જઈ તો અમારે એક પહેલો જ એક પ્રશ્ન હોય છે કે ભાઈ નિવાસસ્થાન કેવું હશે, કારણ કે આપ સૌ જાણો છો કે 9-9 દિવસે 7-7 દિવસે ગામ બદલવાનું, શહેર બદલવાનું. પણ આ કથાના માધ્યમથી જે અમારું નિવાસસ્થાન છે એનું નામ તો અહીંયા નથી લખ્યું, એ નિવાસસ્થાનનું પણ જરૂર હું લખી લઈશ, પણ સંપૂર્ણ અમારા નિવાસસ્થાનની વ્યવસ્થા, ઉતારાની વ્યવસ્થા સંજયભાઈ વલ્લભભાઈ મુજપરા, બહુ તાલીઓ વડે સંજયભાઈને આપણે પ્રણામ કરીએ છીએ. સાથે વિપુલભાઈ પટેલ, આ બંને ભાઈઓને ખૂબ ધન્યવાદ કે એક નાનામાં નાની વસ્તુને ધ્યાનમાં રાખી અમારા ઉતારાની સુંદર વ્યવસ્થા કરી છે. જે સ્ટેજ ઉપર પ્રવચન કરતા હતા તે સંજયભાઈ, ખૂબ તાલીઓ વડે સંજયભાઈને આપણે વધાવી. જે ટેલિવિઝનમાં તમે અત્યારે જોઈ રહ્યા છો, ખૂબ સુંદર વ્યવસ્થા કરી અમારી અને ખૂબ આદરથી વ્યવસ્થા કરી છે. બહુ ધન્યવાદ સંજયભાઈ આપશ્રીને, વિપુલભાઈ આપશ્રીને, આપના માતા પિતાને પણ હૃદયથી અમારા પ્રણામ છે. આઈએ શિવકથા કા પ્રારંભ કરેંગે. આજ પહેલા દિન ઇસીલી થોડા સા અસ્ત વ્યસ્ત, લેકિન સબ કુછ વ્યવસ્થ હૈ, અતિ સુંદર હૈ. શિવ મહાપણ કથા કા પ્રારંભ કરી ઇસસે પહેલે આજ સિદ્ધદાત્રી માતા કો પ્રણામ કરેંગે. મેલડી માતા કા સુંદર સ્થાન હૈ, નારાયણી મેલડી સધી ધામ હૈ. દૂર તો છે પણ ધીમે ધીમે સૌ પહોંચી જશે અને કથા પૂર્ણ થયા પછી ત્યારબાદ સૌ માટે મહાપ્રસાદની વ્યવસ્થા પણ છે. સવારમાં મેં બધું જ જોયું કે કેટલી સુંદર એક નાનામાં નાની વસ્તુને ધ્યાનમાં રાખીને વ્યવસ્થા ઊભી કરી છે. અને કથા તો જેના ભાગમાં હોય, જેના અનંત જન્મનું પુણ્ય ઉદય થયું હોય એ ભગવાનની કથાનું શ્રવણ કરે. બસ આપણે આપણા માટે શું કરવું છે આપણે વિચારવાનું છે. કોણ કથામાં આવે છે, કોણ કથામાં નથી આવતું, એ બધું છોડીને આપણે આપણા જીવનને કૃતાર્થ હોમ, કૃતાર્થ હોમ, આપણા જીવનને આપણે કૃતાર્થ કરીએ. આઈએ માતા જગદંબા કો પ્રણામ કરેંગે એક શ્લોક મેં, ક્યોંકિ રોજ હમ ચૈત્ર નવરાત્રિ મેં ઓર આસો નવરાત્રિ મેં એક શ્લોક બોલકર માતા કો પ્રણામ કરતે હૈ ઓર સિદ્ધદાત્રી
जो आज नवमी रात्रि है, वंदे वांछिता है। वंदे वांछित मनोरथान, जीवन ने दरेक मनोरथ पूर्ण करणार, मन वांछित फल आपणार आ सिद्ध दात्री छे। અને શિવ મહાપડ ગ્રંથમાં પણ કહ્યું છે કે સનાતની પરંપરા એ શિવ અને શક્તિની ઉપાસના છે। કોઈ માતાજીની ઉપાસના કરતો રહે તો પણ એ સફળ નથી, કોઈ શિવજીની ઉપાસના કરતા રહે તો પણ એ સફળ નથી, કારણ કે શિવ અને શક્તિ છે। શિવ મહાપડ ગ્રંથમાં દક્ષ મહારાજે માતા ભવાનીની સુંદર સ્તુતિ કરી છે। તેની અંદર જેટલા શંકર ભગવાનના નામો છે એટલા જ માતા ભવાનીના પણ નામો કહ્યા છે। આપણે શંકર ભગવાનને મહાદેવ કહીએ તો ભવાનીને આપણે મહાદેવી કહીએ છીએ। શંકર તો શંકર, સનાતન તો સનાતને, મહેશ તો મહેશ્વરી છે। જેટલા જેટલા શિવજીના નામો છે તેટલા જ નામો માતા ભવાનીના પણ છે। તેથી જેટલો ભાવ આપણો માતા ભવાની પર હોય છે એટલો જ ભાવ આપણો શંકર ભગવાન પર પણ હોવો જોઈએ। ત્યાંથી વાત પૂર્ણ નથી થતી, આપણે મહાદેવના પરમ ભક્ત છીએ, વિષ્ણુ પર આપણને તેટલો જ ભાવ હોવો જરૂરી છે। તો કે મમ હૃદય વિષ્ણુ, વિષ્ણુ હૃદય યહં, વિષ્ણુ ભગવાનને અને શંકર ભગવાનને આપણે જુદા નથી માનતા ને। હરિહર એક સ્વરૂપ, બંને એક સ્વરૂપ છે। ભુવાશ્રી મને સવારમાં કહેતા હતા કે આ યજ્ઞકુંડની અંદર નિરંતર હું ભગવાન નારાયણના મંત્રની આહુતિઓ અર્પણ કરું છું। યજ્ઞ આપણું જીવન છે, યજ્ઞ આપણો શ્વાસ છે, અરે યજ્ઞ તો અમારા હૃદયનું ધડકન છે, અમારી સનાતની પરંપરાની શ્રેષ્ઠ ઉપાસના યજ્ઞ છે। હવે તો ધીમે ધીમે બધું વિસરાવા લાગ્યું છે, બાકી એક સમય તો એવો હતો કે આપણા દાદા કે દાદી ભોજન કરવા બેસતા હતા ત્યારે બાજુમાં ઘરના દેશી નળિયાનો એક નાળ લાવી તેમાં છૂલામાંથી લીધેલો દેતવા રાખતા હતા, અને થાળીમાં જે પીરસાણ હોય એ બધું જ એ અગ્નિમાં આહુતિ આપતા હતા, જલની પરિક્રમા આપતા હતા, અને ત્યારબાદ એ ભોજન કરતા હતા। અને ઘણા ઘરોની અંદર ઘરની અંદર કાંઈ ભોજન પ્રસાદ બને તો પહેલાં એ છૂલાની અંદર અગ્નિમાં આહુતિ આપતા હતા, પછી જે બનાવ્યું તે સબ્જી બનાવી હોય, બાજરાનો રોટલો હોય કે ઘઉંની રોટલી હોય કે જુવારનો રોટલો હોય કે મકાઈનો રોટલો હોય કે કોઈ મિષ્ટાન હોય, પહેલાં અગ્નિદેવને સમર્પિત કરતા હતા અને ત્યારબાદ એ આપણે ભોજન કરતા હતા। અમારા અનેક બ્રાહ્મણો વર્તમાન યુગની અંદર અગ્નિહોત્ર બ્રાહ્મણો છે। અગ્નિ આપણા માટે શ્રેષ્ઠ પ્રત્યક્ષ ભગવાન પણ છે, સર્વ દેવતાઓનું મુખ પણ છે। તો અમારા ભુવાશ્રી રોજ યજ્ઞ કરે છે અને એમના પુણ્યના ફલ સ્વરૂપે જ આપણને આ ભગવાન મહાદેવની કથાનો અવસર પ્રાપ્ત થયો છે। આજે તો પહેલો દિવસ છે, ધીરે ધીરે કથાના દ્વાર ખુલે, ધીરે ધીરે કથાના કપાટ ખુલે, પણ ધીરે ધીરે કથામાં આપણે પ્રવેશ કરીએ। તો આઈએ માતા જગદંબા સિદ્ધદાત્રી કો હમ પ્રણામ કરતે હૈ, આદર સે ઓર ભાવ ઓર ભક્તિ કે સાથ વંદે। વંદે વાંછિત મનોરથાન અર્ધાંગમાં નારી પણ છે, અર્ધાંગમાં નર પણ છે। શિવજીનું સ્વરૂપ અને માતા ભવાનીના સ્વરૂપમાં આમ બહુ જ જાજો ફરક નથી। શિવજી પણ નંદી પર બિરાજમાન છે અને માતા ઉમૈયા પણ નંદી પર બિરાજમાન છે। શિવ પણ ત્રિશુલ ધારણ કરે છે અને માતા જગદંબા પણ ત્રિશુલને ધારણ કરે છે। તેથી શિવ અને શક્તિની ઉપાસના એ અમારી સનાતની ઋષિ મુનિઓની સુંદર પરંપરા છે। તો આપણા સૌની મનોકામના પૂર્ણ કરનારી ચંદા અર્ધકૃત શેખરમ, ભાલમાં અર્ધચંદ્રને ધારણ કરનારી હે માતા, અમે તમને પ્રણામ કરીએ છીએ। કમલ કમલ સ્થિતા ચતુર્ભુજા સિદ્ધિદાત્રી યશસ્વિની, સિદ્ધિદાત્રી યશસ્વિની।
માતા અમે આપને કોટી કોટી પ્રણામ કરીએ છીએ. આ માતાની વંદના છે. આજ ચૈત્રી નવરાત્રિ પૂર્ણ થાય છે, રામનવમી છે. સિદ્ધ ગંધર્વ સીત ગંધર્વય શાતિ અસુરે माता जगदम्बा को प्रणाम करते हुए आपके समक्ष मैं शिव महापण कथा का गायन करूंगा. थोड़ी सी हिंदी, थोड़ी सी गुजराती, क्योंकि हमारे बहुत सारे श्रोता वो गुजराती भाषा में उसको कुछ समझ में नहीं आता, इसलिए थोड़ा सा हिंदी में. ज़्यादातर गुजराती का प्रयोग करूँगा क्योंकि मैं गुजरात में हूँ, मैं भी जन्म से गुजराती हूँ. तो आइए, महर्षि भगवान वेदव्यास रचित शिव महापण अंतर्गत जो कुछ कहा है सर्व सिद्धांत निष्पन्नम, कोई काल्पनिक बात नहीं, कोई सुनी सुनाई बात नहीं. भगवान महर्षि व्यास जी ने जो कुछ कहा है आपके समक्ष मैं कहने का प्रयास करूंगा. इस ग्रंथ का नाम शिव महापुराण, महादेव का पुराण शिव पुराण नहीं परंतु शिव महापुराण, महादेव जी का पुराण है. देवलिपि देवभाषा संस्कृत में है, हमारी मातृभाषा गुजराती है, हमारे देश की राष्ट्रभाषा हिंदी है, तो हमारी भाषा में उसको समझने का प्रयास करेंगे. सात संहिता, 24,000 श्लोक, दिव्यता से भरा हुआ ये ग्रंथ है. इनमें बहुत कुछ कहा है, ज्यादातर शंकर भगवान के बारे में, महादेव के भक्तों के लिए शिव भक्ति का मार्गदर्शन शिव महापण अंतर्गत भगवान व्यास जी ने किया है. आज पहला दिन है, शिव महापण ग्रंथ का हम प्रारंभ करेंगे. और महर्षि भगवान वेदव्यास रचित शिव महापण अंतर्गत जो शिव महापण ग्रंथ की वंदना है वहां से हम कथा का प्रारंभ करेंगे. इससे पहले बहुत सारा महात्म्य है, उसको कम शब्द में हम प्रणाम करके हम कथा में प्रवेश करेंगे. क्योंकि सात दिन में शिव महापण कथा आपके समक्ष संपूर्ण कहना ये संभव नहीं, सर्वथा कभी नहीं हो सकता. कथा सारम पुराणानाम विशेषतः, कथा का सार, थोड़ी सी झलक, बस इस पुराण में क्या कहा है. और ये भी बात याद रखने जैसी है, सब कुछ शिव महापुराण कथा में महादेव के बारे में नहीं कहा है. 18 पुराणों में शंकर भगवान की श्रेष्ठ महिमा है. एक भी हमारा धर्मशास्त्र ऐसा नहीं कि जहां शिव जी की महिमा नहीं है. सभी पुराणों में आप सभी जानते हैं कि महादेव के बिना तो सब कुछ अधूरा है, शिव से सब कुछ पूर्ण है. ब्रह्मा जी नारद जी को कहते हैं कि नारद जी हमारे सभी तीर्थों में शिव है, कोई भी तीर्थ ऐसा नहीं कि जहां शिव नहीं है. शिव के बिना तीर्थ भी अधूरा है. कोई भी धर्म पुराण धर्म शास्त्र इसमें कोई शिव जी की महिमा नहीं है तो धर्मशास्त्र धर्म पुराण ये अधूरा है, पूर्ण नहीं है. रामचरित मानस में भगवान राम जी की महिमा है, लेकिन गोस्वामी तुलसी जी ने शिव जी की महिमा अनंत कही है, थोड़ी सी भी कम नहीं. और जग प्रसिद्ध नमामि शमशान निर्वाण रूपम, जो महाकालेश्वर महादेव में प्रागट्य हुआ है काकभूषण की रक्षा के लिए, स्वयं उसके गुरु महाराज ने गाया कि मेरे शिष्य की आप रक्षा करो. जैसे दक्ष के रक्षा के लिए भृगु ऋषि ने महादेव जी को प्रार्थना की थी, गलती तो दक्ष महाराज ने की थी, शिव जी का विरोध तो दक्ष महाराज ने किया था, दक्ष शिव विरोधी थे, किसी की बात मानने के लिए वो तैयार नहीं थे. भृगु ऋषि ने बहुत कुछ समझाया था दक्ष महाराज को कि आप महादेव का विरोध मतलब विधि का विरोध है, आप बहुत गलत कर रहे हैं. लेकिन भृगु ऋषि की बात भी दक्ष महाराज ने नहीं मानी थी. तब बहुत कुछ हुआ, तब
भृगु ऋषि ने महादेव को वहां प्रकट किया था और दक्ष की रक्षा हुई थी। वैसे ही काकभूषण जी अभिमानी हो गए थे, अहंकारी बन गए थे और महाकालेश्वर की पूजा कर रहे थे, और गुरु महाराज का आगमन हुआ तो देखा अनदेखा कर दिया। और शिव जी के मन में हुआ कि जिनके तरफ से शिव भक्ति का मार्गदर्शन मिला है, जिनके तरफ से मेरे तरफ उसकी गति हुई है, उसके आगे क्यों। और भगवान शिव जी काकभूषण जी से बहुत समझे तो क्रोधायमान और नाराज भी हो गए थे, और उसके सदगुरु ने रक्षा के लिए, अपने शिष्य की रक्षा के लिए शिव जी को प्रार्थना की थी और जग प्रसिद्ध हुआ नमामि शमशान निर्वाण रूपम। और मुझे कहने में खुशी हो रही है कि भगवान राम जी महादेव जी के परम भक्त रहे हैं। शिव महाप्रद ग्रंथ में भगवान श्री राम की शिव भक्ति का बहुत सुंदर वर्णन है। भगवान श्री राम ने जो महादेव के बारे में जो कहा है, और बहुत लोग ऐसा मानते हैं कि भगवान राम जी ने एक शिवलिंग की स्थापना की, नहीं नहीं, भगवान श्री राम जहां जहां गए और भगवान श्री राम जी ने जहां जहां यात्रा की और सभी स्थानों पर भगवान राम जी ने अपने कर्कमलों के द्वारा भगवान महादेव के शिवलिंगों की स्थापना की है, और अगणित असंख्य शिवलिंग भगवान राम जी ने अपने कर्कमलों के द्वारा स्थापित किया है, और कहीं कहीं ऐसे स्थानों पर शिवलिंग की स्थापना की कि वहां जल नहीं था तो राम जी ने धरती में बाण चलाया और धरती में से राम जी ने अपने बाण के द्वारा जल निकाला। इस जल को हम बाण गंगा कहते हैं। इस जल से भगवान शिव जी को जलाभिषेक किया और असंख्य शिवलिंगों में से एक शिवलिंग को हमने ज्योतिर्लिंग रूप में स्वीकारा, जिनको हम सेत बंधु रामेश्वर कहते हैं। ये भगवान राम जी की शिव भक्ति का एक बहुत बड़ा संदेश भी है। राम जी ने बहुत सारे शिवलिंगों की स्थापना की है, और आज हम शिव कथा प्रारंभ कर रहे हैं और ये रामनवमी के दिन प्रारंभ कर रहे हैं। शिव महाप्रद ग्रंथ की वंदना करें, इससे पहले तो मन कर रहा है कि पहले भगवान राम जी को हम याद करेंगे। श्री रामचंद्र कृपालु सबको कंठस्थ है, और ऐसी भगवान राम की, कृष्ण की, शिव जी की बहुत सारी स्तुति तो कंठस्थ होनी ही चाहिए। तो नित्य हम सुनते रहते हैं, नित्य हम बोलते रहते हैं। तो भाव से आदर के साथ शिव महाप्रद ग्रंथ का प्रारंभ करें, इससे पहले भगवान राम जी को हम प्रणाम करेंगे भाव से और आदर के साथ। आज रामनवमी है और हमारे जीवन में भी राम राज्य स्थापित हो जाए ऐसा भाव प्रकट करके। Oh,
शिव व्यास जी ने राम जी की शिव भक्ति का बहुत सुंदर शिव महापुराण अंतर्गत निरूपण किया है। कृष्ण की शिव भक्ति का वर्णन तो इतनी दिव्यता से भरपूर किया है और हम बहुत गौरव से कहते हैं सभी ऋषियों ने महादेव की उपासना की है। और कोई भी विचारधारा इस दुनिया में नहीं थी जिनको हम संप्रदाय कहते हैं, आचार्य कहते, तब हम सब महादेव की उपासना करते थे, शंकर जी की उपासना करते थे। इसलिए आदि परंपरा जो मूल परंपरा वो महादेव ही है। हम शिव जी को आदि देव कहते हैं, आदि शिव कहते हैं, आदि योगी भी कहते हैं। भगवान महर्षि भगवान वेद व्यास जी ने शिव महापुराण अंतर्गत महादेव के बारे में बहुत कुछ गहराई से कहा है। शिव महापुराण ग्रंथ में लौकिक कथा तो नहिवत है, एक ग्रंथ विधि विधान से भरा हुआ ग्रंथ है, पूजा अर्चन इतना सरल ग्रंथ नहीं है। इसलिए बहुत समय के बाद शिव महापुराण ग्रंथ को लोकप्रियता मिली। आज से 30 साल पहले जब हमने शिव महापुराण कथा में प्रवेश किया था तब इतनी शिव कथा कहीं सुनने को मिलती भी नहीं थी, बहुत कम, कोई कोई वक्ता शिव महापुराण कथा गाते थे। और आज धीरे धीरे बहुत सारे वक्ता भगवान महादेव के शिव महापुराण ग्रंथ को गाने लगे हैं। शिव की ओर आज बहुत सारे लोगों की गति हो रही है, शिव के चरणों में बहुत सारा प्रेम आज बहुत लोगों के जीवन में बढ़ रहा है। और भगवान रामचंद्र जी शिव जी के भक्त थे, लेकिन दशरथ भी कम नहीं। शिव महापुराण ग्रंथ में राजा दशरथ जी ने महादेव की उपासना भरपूर की। अरे स्वयं भरत जी ने, लक्ष्मण जी तो निरंतर राम जी के साथ रहकर शिव उपासना करते थे। अयोध्या में कुछ भी घटना होती थी तब पहले शिव पूजा की जाती थी। और द्वारकाधीश भगवान कृष्ण जी तो कदम कदम पर सबको शिव भक्ति का ही मार्गदर्शन किया है। और द्वारकाधीश भगवान कृष्ण ने तो जोर जोर से सबको कहा कि मेरे पास जो साम्राज्य है, मेरा सामर्थ्य है, सब कुछ भगवान शंकर जी की साधना का फल है। राम जी ने भी यही कहा है कि मेरा इतना बड़ा साम्राज्य है, ये शिव जी का ही प्रसाद है। अरे देवताओं की तो बात हम समझते हैं, लेकिन यमराज ने भी कम नहीं कहा। यमराज महादेव को समर्पित है। शिव महापुराण ग्रंथ में यमराजा के शिव भक्ति का सुंदर वर्णन है। अरे ब्रह्मा तो है ही शिव भक्त, श्री हरि तो, और हरि तो महादेव के भक्तों में श्रेष्ठ शिव भक्त कहलाते हैं। और लक्ष्मी जी महादेव को समर्पित है। माता सरस्वती निरंतर महादेव की उपासना में समर्पित रहती हैं। लेकिन कलयुग में बहुत सारे ऐसे जीव हैं जो शिव से वंचित हैं। और महर्षि भगवान वेद व्यास ने कहा कि विश्व के कोई भी देवी देवताओं की उपासना करो, लेकिन वो उपासना तब पूर्ण होगी जब आपके हृदय में महादेव के प्रति थोड़ी सी भक्ति अंकुरित हो। शिव के प्रति आपका कोई भाव नहीं तो कोई देवताओं की भक्ति का फल आपको कभी नहीं मिल सकता। स्वयं उपनु जी ने भगवान कृष्ण जी को कहा था कि कृष्ण जी महादेव के बिना सब कुछ अधूरा है। और उपनु जी की मातोश्री तपस्विनी देवी ने कहा था कि बेटा उपमन्यु, शिव सामर्थ्य देने वाला देव है, सभी कामना मनोकामना पूर्ण करने वाला शिव है। इसलिए भज सांब सदाशिव, विश्व के सभी देवी देवता भगवान महादेव की उपासना करते हैं। माता तपस्विनी देवी निरंतर उपमन्यु ऋषि को मार्गदर्शन करते रहे। गुरु वशिष्ठ महाराज ने कम शिव उपासना की? निर्धनता को दूर करने के लिए, दरिद्रता को दूर करने के लिए पुनः स्तोत्र निर्माण किया, ओम दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय। निर्धनता और दरिद्रता को दूर करने के लिए स्वयं गुरु वशिष्ठ महाराज ने पूरे स्तोत्र की रचना की। गौतम भी कम शिव भक्त नहीं है। अहल्या जी निरंतर महादेव की उपासना में रत रहती थी। कोई ऐसा ऋषि नहीं है, कोई ऐसा देवता नहीं, कोई ऐसी देवी नहीं है जिन्होंने महादेव की साधना नहीं की। और महर्षि भगवान वेद व्यास का जीवन चरित्र देखे तो भगवान व्यास जी को सामर्थ्य कहां से मिला? महर्षि भगवान वेद व्यास जी सामर्थ्य लेकर यहां धरती पर नहीं आए थे, वो
निरंतर तीर्थ यात्रा करते थे। तीर्थ यात्रा करते करते भगवान महर्षि वेदव्यास जी काशी नगर में प्रवेश किया, तो काशी नगर तो पूरे शिवलिंगों से भरी हुई नगरी है। काशी में एक शिवलिंग नहीं है, संख्या न विद्यते, अगणित भगवान महादेव के शिवलिंग काशी नगर में है। और भगवान वेदव्यास का मन शिव उपासना में लग गया था, समर्पित हो गया था, और अनिर्णय हुए कि असमंजस के में किस शिवलिंग की पूजा करो, यहां तो अगणित शिवलिंग है। पहले के समय में काशी नगरी इतने बिल्डिंग मकानों से बनी हुई नहीं थी, शिवलिंग से भरी हुई, लिंगमय काशी खलु, लिंगों से भरी हुई पूरी नगरी काशी नगरी थी। बाद में महल बने, मकान बने, दीवाल बने, गली बने, सब कुछ बने। तो व्यास ने देखा तो जहां देखो वहां शिवलिंग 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 शिवलिंग, तो सभी शिवलिंगों के मध्य में बैठा हुआ जिनका नाम है मध्यमेश्वर महादेव, 3 बजे सुबह में ब्रह्म मुहूर्त में उठकर गंगा में स्नान करते थे भगवान महर्षि व्यास जी, और मध्यमेश्वर महादेव की उपासना करते थे। और उपासना परिपक्व हुई तब भगवान व्यास जी को शिव जी मिले थे, और भगवान महादेव ने भगवान व्यास जी को समर संपूर्ण सामर्थ्य दिया है। इसलिए भगवान महर्षि वेदव्यास जी को इतना बड़ा यश मिला है। नमोस्तुते विशाल, ये जो गादी है वो भगवान व्यास जी की है। इस गादी का कोई नया नाम नहीं है। जिनकी विशाल बुद्धि, जिनकी विशाल दृष्टि है, और महर्षि भगवान वेदव्यास जी महादेव जी के परम भक्त हैं। आइए एक श्लोक में भगवान व्यास जी को प्रणाम करेंगे। नमोस्तुते व्यास विशाल भूते गाया है, वही गाने का हम प्रयास करेंगे। ये त्वया भारत तेल प्रज्वालो ज्ञान मय करे, अमर हृदय में ज्ञान का दीप प्रज्वलित करे, प्रज्वालो ज्ञान। द्वारा शिव महाप्रण ग्रंथ, हम तो मूल में जो देखे तो शिव महाप्रण भगवान महादेव ने गाया, अत्र वक्ता महादेव। जब शंकर जी ने शिव महाप्रण ग्रंथ को गाया था तब 12 संहिता 100 करोड़ श्लोक थे। माता भवानी उमिया जी ने कथा का श्रवण किया, और ये कथा भगवान नंदीकेश्वर ने सुनी। माता उमिया ने दूसरों को संदेश दिया, दूसरों को कथा कही, नहीं कही, ऐसी बात कहीं नहीं मिली। परंतु शंकर भगवान भवानी को कथा सुना रहे थे तब शिलाद मुनि के पुत्र भगवान नंदीकेश्वर, जो शिव जी का अवतार है, जिनका नाम है नंदीकेश्वर। नंदी मतलब शिवालय में जो जाते हम प्रणाम करते, नंदी महाराज जो मोहक्ष बुढ़ा बेल, वो नहीं, वो तो अलग बात है। शिलाद मुनि का पुत्र जो अयोनिज पुत्र है, जो मृत्यु से परे हैं, जिनके कोई मृत्यु नहीं, ऐसे भगवान नंदीकेश्वर जो शिव जी का अवतार है, उसने भगवान शंकर के मुख से कथा सुनी, और भगवान नंदीकेश्वर ने सनत कुमारों को कथा कही मंदराचल पहाड़ पर जाकर, और सनत कुमारों ने भगवान महर्षि व्यास जी को कहा, और भगवान व्यास ने सुत पुराणे को कहा, और सुत पुराणे जिन्हें प्रयाग तीर्थ में शयनक आदि महात्माओं को कथा सुनाई। प्रयाग तीर्थ कोई सामान्य तीर्थ नहीं है, धर्मक्षेत्र महाक्षेत्र गंगा कालिंदी संगमे प्रयागे परम पुण्य ब्रह्मलोक से वर्तमने, ये ब्रह्मलोक का मार्ग है प्रयाग तीर्थ, जहां गंगा यमुना और माता सरस्वती निरंतर उपस्थित रहती है, जहां कुंभ नहीं, जहां महाकुंभ निर्माण किया जाता है, वहां बैठकर एक कथा का सुंदर संवाद हुआ है। और शिव महाप्रण की एक विशेष महिमा वो है कि शिव महाप्रण ग्रंथ को एक व्यक्ति ने नहीं गाया है, कहीं सुत पुराणे गा रहे हैं, कहीं ऋषि मुनि गाए, कहीं राम जी, कहीं विष्णु जी, कहीं ब्रह्मा जी, कहीं नारद जी,
अलग अलग सबके मुख में से शब्द रखकर शिव महाप्रद ग्रंथ का सुंदर गायन किया गया। और मैं कुछ यहां से आपको कहूंगा, वो सब कुछ भगवान व्यास का प्रसाद रहेगा। मैं एक मध्यस्थी हूं, मैं एक टीचर का काम कर रहा, शिक्षक का काम कर रहा हूं, कि जो मैंने आचार्यों के मुख से सुना और आचार्यों ने जो मुझे सिखाया वो आप तक पहुंचाने का मेरा कार्य है। इसलिए जो कुछ मैं यहां से कह रहा हूं सब कुछ भगवान व्यास जी का प्रसाद रहेगा, हमारा कुछ भी नहीं। और यहां बैठकर लौकिक बातें करना, यहां बैठकर सांसारिक बातें करना और सुनी सुनाई बात ऐसे कि इस बात का कोई अर्थ नहीं, ऐसे व्यर्थ बातें करना, और कभी कभी व्यासपीठ का अनादर भी लगता है। इसलिए यहां हमारे ग्रंथों में जो कहा, हमारे शिव महाप्रद ग्रंथ और अन्य ग्रंथों में कहा, पुराणा नाम विशेषता है, वो कहने का प्रयास करना चाहिए। तो आइए एक श्लोक में शिव महाप्रद भगवान को हम प्रणाम करेंगे आदर के साथ और भक्ति के साथ। अब हम शिव महाप्रद ग्रंथ का प्रारंभ करते हैं, संपूर्ण नहीं, अभी धीरे धीरे शुरू करते हैं। वंदे शिव पुराणमुहि। शिव महाप्रद ग्रंथ की मैं वंदना करता हूं, कोई सामान्य ग्रंथ नहीं है, श्रेष्ठ ग्रंथ है, ग्रंथों में महान ग्रंथ है। धन्य शिव महाप्रणस्य कथा परम पावनी, यस्य श्रवण मात्र न पापयानपि, सब मुक्ति के अधिकारी हैं। ऐसा नहीं कहा कि पापी लोग ही कथा सुनते हैं, ये तो गलत है, झूठ बात है। कोई भी मनुष्य के लिए शिव महाप्रद ग्रंथ ही मुक्ति का साधन है। मुक्ति मतलब मरने के बाद कुछ गति हो रही है, इस मुक्ति के बाद शिवप्रण में कुछ नहीं की। भगवान श्री हरि, भगवान विष्णु जी ने सभी देवताओं को शिव भक्ति का जब मार्गदर्शन किया तब मुक्ति का अर्थ बहुत विस्तृत किया था। और हम लोग मुक्ति शब्द सुनते एक बात याद आती है कि मरने के बाद कुछ मुक्ति मिलती है, पता नहीं। लेकिन ये शिव महाप्रद ग्रंथ में ऐसा नहीं कहा। मुक्ति का अर्थ है स्वतंत्रता, बंधनों से छुटकारा, उसको मुक्ति कही गई है। हम लोग सभी बंधन में पड़े हैं, पारिवारिक बंधन है, सामाजिक बंधन है, बहुत सारे, कर्जे में से मुक्ति, दुखों में से मुक्ति। शिवजी मुक्ति का देव, इसलिए महादेव का नाम है मुक्तेश्वर महादेव। मुक्ति को एक दृष्टि से नहीं देखा जाए कि मुक्ति मतलब मरने के बाद कुछ गति हो रही उसको मुक्ति समझे। लेकिन ज्यादातर लोग एक ही बात मानते हैं कि मुक्ति मिलेगी। मोक्ष, मोक्ष मतलब क्या? बस परिवार का लगाव छूटे, मोह छूटे, उसको कहते हैं मोक्ष, मोह का क्षय होना। ये तो आज न तो कल छूटने वाला ही है। शिवपुराण ग्रंथ में कहा है कि परिवार का धन संपत्ति मान सम्मान का तो मोह छूटे, लेकिन ऐसी अवस्था आनी चाहिए कि शरीर का भी मोह छूटे। हम सभी को शरीर को बहुत प्रेम करते और करना भी चाहिए, शरीर को ठीक भी रखना चाहिए, लेकिन उसके प्रति कोई मोह नहीं। और मुक्ति का अर्थ किया गया है स्वतंत्रता, पराधीनता नहीं, परतंत्रता नहीं। इसलिए मुक्ति शब्द सुनकर ऐसी बात नहीं समझना कि मृत्यु के बाद कुछ गति हो रही है। मृत्यु के बाद तो क्या हो रहा है, ठोस प्रमाण तो बस हमारी पुराण आधारित हम सब मानते हुई है, उसके सिवा कोई वैज्ञानिक हमारे पास कोई ठोस प्रमाण नहीं है। सब ऋषि मुनियों की वाणियों पर भरोसा रखते हैं, धर्म ग्रंथ शास्त्र में जो कहा है वो हमारा विश्वास है, हमारी श्रद्धा है। अशुभ में जब माता मेलडी के दर्शन करने के लिए मैं आया था भुवाश्री को मिलने के लिए, तब बहुत सारे उसके साथ रहने वाले उसके अनुयायी सब चमत्कार की बातें करते थे, ये चमत्कार हुआ, ये चमत्कार हुआ, ये चमत्कार हुआ। मैंने कहा जो आध्यात्मिक परंपरा ये श्रद्धा और विश्वास से जुड़ी हुई परंपरा है। चमत्कार की बात सही होती है, लेकिन जहां भरपूर श्रद्धा और विश्वास है वह चमत्कार नहीं, स्वयं भगवान भी प्रकट हो सकते हैं। इसीलिए चमत्कारों की बात सही है, लेकिन वो श्रद्धा और विश्वास वाला व्यक्ति है उनको सब कुछ मिलता है। जिनके पास श्रद्धा और विश्वास नहीं है उसको तो सामने भगवान खड़ा है तो भी उसको तो ठीक नहीं लगता कि ये सही है झूठा है, क्या क्या पता। कि माधारो धाता सुरजति की मुपादान इति च,
वो तो तर्क करने लगेगा, कैसे तो भगवान है, भगवान है तो कहाँ है, कहाँ बैठा है, किस उपादान के द्वारा, ये तर्क करेगा, वो श्रद्धा नहीं रखेगा। और हमारे पुराणों में कहा है, छोटा सा सत्कर्म किया है लेकिन श्रद्धा से भरपूर किया है, तो सत्कर्म भले छोटा हो लेकिन फल बहुत मिलता है। लेकिन बहुत बड़ा कोई सत्कर्म है लेकिन इनमें जो श्रद्धा नहीं है तो सत्कर्म का कोई फल नहीं मिलता। इसलिए हमारे जीवन में श्रद्धा और विश्वास ये मूल है। श्रद्धा और विश्वास के बिना तो कुछ भी नहीं हो सकता। इसलिए रामचरितमानस में तो श्रद्धा और विश्वास को शिव और पार्वती का विरुद्ध दिया गया है। श्रद्धा कौन है? माता भवानी, माता पार्वती है। विश्वास कौन है? स्वयं शिव है। और जिनके जीवन में विश्वास और श्रद्धा नहीं है उसका जीवन ही जीवन नहीं है, रसहीन जीवन रहेगा, निरस जीवन रहेगा। जीवन को रस से भरने के लिए जीवन में श्रद्धा और विश्वास बहुत आवश्यक है। कोई भी क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए श्रद्धा और विश्वास के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता। इसलिए रामचरित मानस से तुलसी का सुंदर शब्द प्रसाद है, भवानी शंकरो वंदे, श्रद्धा विश्वास रूपिणो, याभ्यां विना न पश्यन्ति सीता शांत स्थमीश्वरम्। सदाशिव महास्थानम परम धाम परम पदम। भगवान व्यास जी ने कहा कि जहां महादेव की कथा गाई जाती है ना उसको परम धाम कहते हैं, परम लोक को देने वाले। सदाशिव महास्थानम, जे क्षेत्र में आपड़े बैठा छे, जे भूमि पर बैठा छे, भूमि नो कटलो महिमा छे। इस भूमि को कहते सदाशिव महास्थानम परम धाम परम पदम। और शिवपुराण ग्रंथ में तो वहां तक कह दिया कि जहां महादेव की कथा जहां हो रही है वहां कोई अपना पैर रखता है वो भी परम धाम का अधिकारी है। सुनना तो ये दूसरी बात है, समझना तो तीसरी बात, और स्वीकारना तो उसके मन की बात है। लेकिन यहां आने मात्र से मनुष्य परम धाम परम पदम परम पद का अधिकारी बनता है। इसलिए आज हम हमारे जीवन को कृतार्थ मानते हैं, कृतार्थ हम पुनः पुनः हम धन्य है आज, क्योंकि महादेव की कथा श्रवण करने के लिए हम यहाँ बैठते हैं। धन्या धन्या कथा शंभो स्तवम धन्यो धन्य वचा यदा करणेन मात्रेण शिवलोकम व्रजे नर। जो कोई मनुष्य महादेव की कथा सुनता हो शिवलोक का अधिकारी है। शिवलोक मतलब मरने के बाद कोई लोक मिलता है, मिलता होगा पता नहीं, किसी का कोई संदेश तो नहीं मिला कि मुझे शिवलोक मिला है। शिव महापुराण अंतर्गत भगवान श्री हरि ने शिवलोक का वर्णन किया। शिवलोक का अर्थ है हृदय में सबके प्रति कल्याण का भाव। शिव शब्द का अर्थ है कल्याण। शत्रुओं के प्रति भी हमारा सद्भाव प्रकट हो जाए, समझ लेना चाहिए आप मृत्यु लोक में, आप धरती में हैं, धरती पर हैं, लेकिन आप स्वयं शिवलोक में जी रहे हैं। हम लोगों ने तो शिवलोक का ऐसा कुछ अनुमान लगा दिया को अंतरिक्ष में होगा, लेकिन अंतरिक्ष जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे है, वैसा आजू बाजू है, चारों तरफ आकाश ही आकाश है। पृथ्वी तो लटक रही है, घूम रही है, यात्रा कर रही है, भ्रमण कर रही है पृथ्वी, तो कहां पाताल है, कहां अंतरिक्ष है? जहां देखो वहां आकाश ही आकाश है। तो शिवलोक का अर्थ शिव महाप्रभु ग्रंथ में लगाया है कि जिनके हृदय में सबके प्रति कल्याण का भाव। लेकिन ऐसे मनुष्य आपको नहीं बत मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो भी एक प्रश्न है। सबके प्रति सुख सुख का भाव, सबके प्रति अहो भाव, जैसे ऋषि मुनियों ने गाया सर्वे भवन्तु सुखेना संतु, उसको कहते शिवलोक।
भगवान ने कहा कि ऋषि मुनियों मैं बहुत प्रसन्न हूं आपके जीवन से, आप कुछ मांगो। तो ऋषि मुनि क्या मांगने लगे, सबको सुख मिले, सबको आरोग्य मिले। भगवान ने कहा नहीं मिलेगा, जिनकी भद्र भावना होगी, जिनकी भद्र दृष्टि होगी, जिनका अभद्र भाव होगा उसको कुछ भी नहीं मिलेगा दुनिया में। जिनका भद्र भाव होगा, दूसरों के प्रति अहोभाव, दूसरों के प्रति सुख का भाव, दूसरों के प्रति आनंद का भाव। जीवन में एक बात याद रखनी, कोई नहीं आंख में दुख ना आंसू हो, दुख ना आंसू ने हरख ना आंसू में फिर भी सकता हो, तमें तो समझी ले कि धरती पर आपड़ो फेड़ो सफल छे। कोई ने आंख में दुख ना आंसू टपकता है, पण आपड़ा में भी आवड़ तो होय छे कि दुख ना आंसू ने हरख ना आंसू में परिवर्तन करी सके, तो आपड़ो जीवन सफल छे। शो महापड़ ग्रंथ में कोई ऐसी बात नहीं है, सिर्फ पुष्प चढ़ाते रहो, चंदन चढ़ाते रहो, पर्ण वृक्ष के पान तोड़ तोड़कर भगवान को चढ़ाते रहो, लेकिन इसमें श्री हरि ने बहुत गहरा अर्थ निकाला है। पुष्प क्यों चढ़ाते हैं कि फूल चढ़ाते चढ़ाते आपका जीवन भी ऐसा पुष्पों की तरह सुकोमल, सुगंधित, समर्पित, ऐसा अर्थ भगवान श्री हरि ने देवताओं को समझाया है। शिव महापड़ ग्रंथ को ऐसा सरल ग्रंथ नहीं है, हिस्टोरिकल ग्रंथ बहुत कम, इसमें वार्ता तो नहींवत है, इसीलिए इस ग्रंथ को बहुत समय के बाद लोकप्रियता मिली है। पहले तो कहीं शिव महापण कथा सुनने को भी नहीं मिलता था ने, इसलिए कहा शिव लोकम व्रजेल नर, इस नर को शिवलोक मिलेगा, मतलब उसके हृदय में सबके प्रति कल्याण का भाव प्रकट होगा, शत्रुओं के प्रति भी सुख का भाव। जैसे ऋषि मुनियों ने कहा सर्व भवन्तु, सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे सन्तु निरामया। सबको सुख मिलना चाहिए, सबको आरोग्य मिलना चाहिए, भगवान ने मना कर दिया, सबको नहीं मिलता, किसको मिलेगा? सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, पश्यन्तु मतलब देखना, तो दूसरों के लिए सुख का भाव देखेगा, दूसरों का हित देखेगा, कर भला तो होगा भला, एकदम सीधी बात है। और ये बात शंकर भगवान ने दक्ष महाराज को भी समझाई थी। दक्ष महाराज ने जब महादेव के साथ विरोध किया था, शंकर भगवान के साथ उसका वर्तन गैर वर्तन था, तब स्वयं शिव जी ने कहा था दक्ष महाराज, जैसा वर्ताव दूसरों के साथ हम करते ऐसा वर्ताव हमारे लिए फलित होगा, इसलिए कभी ऐसा वर्ताव नहीं करना चाहिए। हमारे वर्ताव से, हमारे वाणी से दूसरों का अपमान हो, दूसरों का अहित हो, इसलिए ये पूरा जो ब्रह्मांड है ना, ब्रह्मांड की रचना और ब्रह्मांड के वाइब्रेशन और प्रकृति के नियम को जो हम समझे ना, तो बहुत कुछ हम समझ सकते हैं। अरे कथा वार्ता सांभळे तो नक्शा में भगवान ने नक्शा में हिमालय जोवानी बात छे, ये तो हिमालय नगर में फरोचर खबर पड़े कि हिमालय ने केवी अनुभूति छे, ये तो जो समझे वह पहचाने, बात कही नहीं जाती। कथा तो उठता उठना पड़दाओं ने खोलीने वाणीना दृश्यो भजवानी बात छे, एक शब्द चित्र छे कथा तो। तिथि भगवान ने कहे कि सबको मैं आरोग्य नहीं दे सकता, सबको मैं सुख नहीं दे सकता, जिनकी भद्र भाव से भरी हुई दृष्टि होगी उसको सब कुछ मिलता है। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख महर्षि व्यास जी का कहना है जीवन में एक ही लक्ष्य होना चाहिए, शिव प्राप्तिर भवेत्। धन संपत्ति वैभव पुत्र पौत्री जरूरी है, हम लोग व्यवहारिक संसारिक हैं, लेकिन शिव महापड़ ग्रंथ का मंतव्य है
हर मनुष्य का लक्ष्य एक ही होना चाहिए, शिव प्राप्ति भवे। तो कैसे वो लक्ष्य तक पहुंचेगे? तो वह श्रवण प्रीति ही लालचा। भगवान की कथा सुनने में जिनकी प्रीति होगी वो वहां तक पहुंच सकता है। और कथा वार्ता नहीं, कथा व्रत है। कथा सिद्धांत के साथ कहने चाहिए, सर्व सिद्धांत निष्पन्नम। और श्रवण निरंतर करना चाहिए, सदा सेव्या सदा सेव्या सदा सेव्या सदा सेव्या। विशेषतः यत् शिवप्रणस कथा परम पावने, जगत को और अंतकरण को पावन करने वाली भगवान की कथा है। कथा कथा कोई सामान्य वस्तु नहीं, कथा आध्यात्मिक मोटिवेशन है। परमात्मा के प्रति हमारा प्रेम प्रज्वलित हो, परमात्मा के प्रति हमारी प्रेम की वृद्धि हो। कथा को यज्ञ भी कहा, रासु यत पूर्णम यज्ञिष्टम शते न च तत्पूर्णम लभते शंभु कथा श्रवण मात्रतः। दुनिया के सभी यज्ञों का फल कथा श्रवण मात्र से मिलता है। और हमने कभी नहीं सुना है कि यज्ञ करने से कथा सुनने का फल मिलेगा आपको, नहीं। कोई धुरंधर मूर्धन्य वक्ताओं के मुख से भी हमने सुना नहीं कि ये पूजा कर लो कथा सुनने का फल मिल जाएगा, ये यज्ञ कर लीजिए कथा सुनने का फल मिल जाएगा। लेकिन हमने बार बार बचपन से सुना है कि जो कोई कथा सुनता है उनको विश्व के सभी देवी देवताओं की पूजा का फल मिलेगा, जो कथा सुनता है उसको सभी यज्ञों का फल मिलेगा, जो कथा सुनता है उसको सभी तीर्थों के यात्रा का फल मिलेगा। तीर्थ भूतम ही तदगे हम बसताम पाप नाशनम कथा भवती यद गुरुहे। जहां भगवान महादेव की कथा का प्रारंभ रहता है वहां सभी तीर्थ दौड़ते दौड़ते वहां पहुंचते हैं। इसलिए कथा कोई सामान्य वस्तु नहीं, अश्वमेघ सहस्राणि वाजपे शतानी, करोड़ों करोड़ों यज्ञ का फल ये कथा देती है। चतुर्वर्ग प्रदम शैवम, धर्म अर्थ काम और मोक्ष देने वाले भगवान की कथा है। चरितम देव दिवस्य महादेवस्य अपारम परमोदारम चतुर्वर्ग ससाधनम, मांगना नहीं पड़ता धर्म अर्थ काम मोक्ष, वो तो स्वयं भू मिल जाते, वो कथा है। और कथा मनोरंजन नहीं है, नाच गान नहीं, ठीक से थोड़ा सा हंस लेते हैं, थोड़ा सा नृत्य कर लेते हैं। इसलिए कथा जो कहता है उसको भी गंभीर रहना चाहिए, कथा सुनने वालों को भी गंभीर रहना चाहिए। सासु बहू के दृष्टांत देकर कथा को पूर्ण करना वो तो कथा का अपराध है। ऐसी लौकिक बातें करते करते समय को बिता देना, 3 घंटे 4 घंटे निकाल देना, कथा का अपराध है। और कथा कोई सामान्य विषय नहीं है, आचार्यों के चरणों में बैठकर उसको सीखना पड़ता है, समझना पड़ता है, तब ये कथा हो सकती है। इसलिए आप सभी के भाग्य की मैं सराहना करता हूं, आप सभी इतनी धूप और इतनी ताप में भी, इतनी गर्मी में भी आप शिव महापण कथा श्रवण कर रहे हैं। भले कूलर तो चारों तरफ लगा है लेकिन गर्मी तो है ही। हमें बधाज मोटा दड़वा में कथा करता था, एटला बधा पानी ना फुवारा, सवार नो समय हतो कथा नो, पण सवार सवार में आटली बधी गर्मी में सवार, आज तो तमारो थोड़ुं काम पाणी वाळो विस्तार छे, वृक्षो पण घणा बधा देखाय छे, अने घणी गर्मी सौराष्ट्र करता गर्मी ओछी छे, કાઠિયાવાડ કરતા ગરમી બહુ ઓછી છે, અમે તો એટલી બધી ગરમીમાંથી ત્યાં આવ્યા છીએ, સાંજે પણ ગરમ પવન આવે, આનું વાતાવરણ બહુ સરસ છે, એટલી બધી ગરમી નથી, તો આ મંડપ પેક છે એટલે ગરમી થઈ શકે છે, પણ જેમ જેમ સાંજ પડે સાંજ ઢળે એ પ્રમાણે થોડીક ઠંડક પડી લાગે છે। એટલું જરૂર કહી શકાય, કથા સાંભળવી તપ છે। શિવ મહાપડ ગ્રંથમાં તો કહ્યું છે, કોઈ સંત કોઈ સાધુ કોઈ વૈરાગી કોઈ તપસ્વી કોઈ ત્યાગી હિમાલય પહાડમાં બેસી 12 વર્ષનું કઠિન તપ કરે, 12 વર્ષ કઠિન તપ કરવાનું જે ફલ મળે એ ફલ કથા શ્રવણ માત્રતઃ, આ ભગવાનની કથા સાંભળવા માત્રથી પ્રાપ્ત થાય છે। તેથી કથાના પહેલા દિવસે આપ એટલી સંખ્યામાં ઉપસ્થિત છો, તેથી પુનઃ પુનઃ આપ સૌને મારા હૃદયથી પ્રણામ છે। આપ સૌની ઉપસ્થિતિને બહુ હૃદયથી બિરદાવું છું। કે 3 કલાક 4 કલાક બેસવું કોઈ સામાન્ય વાત નથી, કોઈ નાની વાત નથી, જીવનમાં બહુ મોટી વાત છે। અને કથા શ્રવણ એક સાધના છે, ઉપાસના છે, ભગવાનની વાંગમય પૂજા છે। શબ્દરૂપી પુષ્પ લઈને ભગવાનને આપણે અર્પણ કરીએ છીએ,
जो फूलोनी माला कोईने पहेरावी ने तो ये बुरझाई जाए, करमाई जाए, पण कोईना माटे बे सारा शब्दों बोलावे ने तो हमेशा खिलता ने खिलता रहे छे। जेने सौ माटे सारू बोलता आवड़ी जाए ने एने भगवानी फूलो तेने भगवान ने फूलनी माला पहेरावानी जरूर ज नथी। પણ લોકો ફૂલની માળા પહેરાવે છે અને પાછળથી તો કાંટા જેવું વર્તન કરે છે, એ તો અજ્ઞાનતા છે। તેથી આ વાંગમય પૂજા છે, શબ્દરૂપી પુષ્પ લઈને ભગવાનને આપણે અર્પણ કરીએ, ત્રણ કલાક આપણે વાંગ પૂજા કરીએ, શબ્દમય પૂજા કરીએ છીએ। એટલે આપ ભી ગંભીરતા સે સુને, મેં ભી આપકો ગહેરાઈ સે કહેને કા પ્રયાસ કરૂંગા। કથા કો મનોરંજન નહીં માનતે હોય, કથા કો આંખ કા અંજન માને, जीवन को बदलने का प्रयास करेंगे, हमारी विचारों को बदलने का प्रयास करेंगे, हमारे व्यवहार को बदलने का प्रयास करेंगे। जीवन में बहुत सारी बातें तो हम याद नहीं रख सकते, लेकिन कोई कोई बात जीवन में बहुत महत्व की होती है, उसको याद रखने का प्रयास करें। जिनको प्यास लगी वो पानी पी सकते हैं, क्योंकि इतनी गर्मी है और चैत्र मास ताप साधना अनुष्ठान का ये मास है। इसमें हमारे महात्मा लोग कड़ी तपस्या करते हैं, धुणी तापे धुणी, या चैत्र मास में धुणी धुणी तापन महीनों के हो तो क्या चैत्र मास, कार्तिक माघ शर्मा के धुणी नो तापन हो तरह ठंडी हुई तरह अग्नि मीठो लगे। एवं अनेक महात्माओ है जो धुणी तापे चैत्र मास, देखो टेलीविजन में देखिए जरा, બે ટેલિવિઝન પણ એક ટીવી ફૂટી ગયું હમણાં પંજાબમાં, કથા હતી ટ્રકમાં ખબર નહીં શું થયું, નકર બે ટેલિવિઝન રાખી, એક આ બાજુ રોકે એક આ બાજુ રોકે, પણ આ બાજુનું તૂટી ગયું ટ્રકમાં, તો એક બાજુ છે અજમાન તો એક મળ્યો છે મને, પણ હવે આવી જશે। અને ધૂણી તાપવાનો સમય પાછો કયો ખબર, બપોરના 12 વાગ્યાથી 3 વાગ્યા સુધીનો ધૂણી તાપવાનો સમય, સાંજનો નહીં પાછો, ચૈત્ર માસ, ચૈત્ર માસમાં 12 વાગ્યાથી 3 વાગ્યા સુધી ચારો તરફ અગ્નિને પ્રગટ કરવાનું, ખુલ્લા શરીરે બેસવાનું, અને ઉપરથી સૂર્યના અગ્નિની વર્ષા કરતા હોય, ચારો તરફ અગ્નિ પ્રજ્વલિત કરેલો હોય, અને એમાં 12 વાગ્યાથી 3 વાગ્યા સુધી તપ કરવાનું। અને આવું મહાત્માઓ કરે છે, આવી તપસ્યા કરનારા મહાત્માઓના દર્શન મેં કર્યા છે। ઘણા ઘણા મહાત્માઓ તો માથા પર પણ અગ્નિ રાખે, મસ્તક પર અગ્નિ, ચારો તરફ અગ્નિ, સૂર્યનો પ્રકાશ, અને એના માટે કહ્યું ધૂણી રે દખાવી બે લે અમે તારા નામને, કે આપણા માટે નથી ગાયું, તો આપણા માટે તો આપણો એરકન્ડિશન ટેજ ઉપર ગાતા હોય, ધૂણી રે દખાવી, એરકન્ડિશન ટેજ ઉપર ધૂણી દખાવી, આ મહાત્માઓ માટે ગાયું છે। રે દખાવી રે અમે તારા નામની, રે ધૂણી રે દખાવી રે અમે તારા નામની, રે અલખ નારે
तपस्या के बिना तो जीवन तेज हीन लगता है। सूर्य तपता है तो पूरी दुनिया को प्रकाश दे सकता है, दीप जलता है तो दीप को हम देव मानते हैं। ऐसे जीवन को निर्माण नहीं किया, कोई भी क्षेत्र में जिन व्यक्ति ने तप किया है व्यक्ति बहुत दूर तक पहुंच सकता है। तपस्या के बिना तो कुछ भी नहीं हो सकता। इसलिए चैत्र मास कोई सामान्य मास नहीं है, चैत्र मास साधना उपासना अनुष्ठान का महीना है। इसलिए हम 3 घंटे 4 घंटे निरंतर भगवान को याद करेंगे और मैं भी समय पर कथा का प्रारंभ करूंगा, आप भी समय पर कथा में पहुंच जाएं और बहुत समय पर ही हम कथा को विराम दे देंगे। कभी कथा प्रारंभ करने में कभी 5 मिनट 10 मिनट नहीं हो सकता, लेकिन कभी हो सकता है, लेकिन विराम में तो कभी ज्यादा समय नहीं लेते हम, समय पर ही विराम देते थे। क्योंकि कहीं की कथाओं में बहुत सारे बुजुर्ग लोग अपने पोते और पोती को कहकर आते कि बेटा मैं कथा में जा रहा हूं, इतने बजे मुझे लेने के लिए आ जाना, और 6 बजे कथा का विराम है और वक्ता 7 बजे तक कथा गाता रहे तो बाहर लेने के लिए आ गया है। वो क्या कहा होता, मन में सोचता होगा कब पूरा होगा, कब दादी छूटेगी, कब दादा छूटेंगे, वहां से मैं लेने के लिए आओ, मेरे बहुत सारे काम है। जीवन किसको कहते हैं, समय को तो जीवन कहा है ना, और कोई भी क्षेत्र में टाइम मैनेजमेंट बहुत महत्व की बात है। सबके पास 24 घंटे हैं, 25वां घंटा किसी के पास नहीं है। कोई बड़ा उद्योगपति हो, बड़े राजमहल में रहता हूं, झोपड़े में रहता हूं, अनेक बात ने खूब याद रखे, गरीब परिवार में जन्म थो एक घटना है, पण ये ज गरीब है मैं दुखी थे ने मरी जाऊँ एना गुनेगार आपड़े हुए छे। पुरुषार्थ कठोर परिश्रम आज बहुत कुछ कर सकते हैं, और ऐसा भी कभी नहीं मानना कि अब तो हम वृद्ध हो गए हमारे से कुछ नहीं होता। अरे शेष जीवन में विशेष कुछ कर सकते हैं आप, शेष जीवन में विशेष कुछ आप कर सकते। मोटा दड़वा मुँह कथा कर दो तो न्याय बापा नु नाम तो मैंने याद नहीं रू, बापा वृद्ध थे गया तो शमशान में रहवा लगा, शमशान में लीमड़ा होगा, आखी शमशान की भूमि लीमड़ाओ थी भर दी थी, एमन भोजन पड़ते शमशान पहुंचे सवार थे सांस सुधी, बस लीमड़ाओ ने सेवा, आखो शमशान नु मैदान लीमड़ाओ थी भरेलो तो गाम आखो तेने गौरव थी याद करतो हतो, पूरु गाम सौ तेने बिरदावतो हतो, हमारा दादा ने सेवा शेष जीवन में विशेष कुछ किया है, कर सकते हैं। आइए 1-2 मिनट के लिए आप कुछ पी लीजिए, इस समय कलावती राम जी को याद करेंगे। तुम्हारे तो 6 वगे उद क्या पीवानु नहीं गावानु छे, कलावती श्री राम राम जय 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 राम राम जय जय राम। घनी बड़ी कथाओं पारिवारिक कथाओं करिए, पारिवारिक कथाओं में बध हो 150-200-300-400 मनस परिवार ना थे, बड़ा बड़ा होर्डिंग लगावानो, बड़ो मोटो मोटो प्रचार करवानो, एवं कहीं नहीं। जीवी रीते दीकरा लग्न करे, जीवी रीते दीकरी लग्न करे, तम पी लेजो तुमने को आपवाना होय तो पारिवारिक कथा एनी अंदर 1.5-2 कलाक कथा थाय, पहला बहु करे छे, वच्चे वाले सब आइसक्रीम खाए, ठंडा पीणा पीवे, चा पीवे। अमारे सौराष्ट्र में काठियावाड़ में जरे कथाओं पहला थती ने, त्यारे 3 कलाक नी कथा, 1.5 कलाक पछी कथा ने विराम आपवानो, એટલે સૌ ચા પણ પી આવે, બીડિયું ફૂંકી આવે, અને ઘણા શાસ્ત્રીય ડાયા હોય તો નીચે વ્યાસપીઠથી ઉતરી જાય, એ પણ ચા પી લે, કોફી પી આવે, આવું બધું જોયેલું છે। પણ હવે રૂપ રંગ પદ્ધતિ અપડેટ થઈ છે, થોડું બદલાણું છે, પણ તમે બધા પી શકો છો, પ્રેમથી પીજો,
શ્રીરામ સાથે બેઠા છે. રામ જય રામ જય જય રામ શ્રી રામ જય રામ જય જય રામ શ્રી રામ જય રામ જય જય રામ શ્રી રામ જય નામ તુલ્ય શ્રી રામ નામ
भगवान को हम प्रणाम करेंगे प्रसन्न बुद्धि से, प्रसन्नता पूर्वक, हमारे शब्दों में नहीं, भगवान महर्षि वेद व्यास जी के शब्दों में प्रणाम करेंगे। ये श्लोक शिव महापड़ ग्रंथ के प्रारंभ का श्लोक है। वंदे शिव पुराणम् हि सर्वदा हम प्रसन्न दिहि। प्रसन्न बुद्धि से, प्रसन्नता पूर्वक भगवान महादेव आपके वांग में स्वरूप शिव महापण भगवान को मैं प्रणाम करता हूँ। संसार के सभी आदि व्याधि सब कुछ छोड़कर भगवान महादेव आपके चरणों में प्रेम समर्पित करते हुए मेरी प्रसन्न बुद्धि से प्रसन्नता पूर्वक महादेव आपका जो शब्द मूर्ति जो वांगमय स्वरूप है शिव महापण भगवान को मैं प्रणाम करता हूँ। ऐसे भगवान व्यास जी ने शिव महापण ग्रंथ को प्रणाम किया है। शिव प्रसन्नता जो कोई मनुष्य शिव महापड़ भगवान को प्रणाम करता है नमस्कुरिया दूरतः सर्व देवार्चनम फलम च, विश्व के सभी देवी देवताओं की पूजा का फल शिव महापण भगवान को प्रणाम करने मात्र से मिलता है। इसलिए भगवान व्यास जी ने कहा आपके चरणों में प्रेम समर्पित करते हुए आपका वांगमय स्वरूप शिव महापण भगवान को मैं प्रणाम करता हूँ। जो कोई मनुष्य शिव महापण ग्रंथ का पूजन करते हैं भक्तियार चने सदा तो दिने दिने अश्वमेघस्य अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है शिव महापड़ ग्रंथ की पूजा करने मात्र से। इसलिए तो कथा के प्रारंभ में पहले हम ग्रंथ की पूजा करते हैं। पूजा करने की महिमा क्या है तो क्योंकि यज्ञों का फल है। कौन इतने बड़े अश्वमेध यज्ञ कर सकता है, ये कलयुग में इतना बड़ा यज्ञ करना ये तो असंभव लगता है, लेकिन इतने श्रेष्ठ यज्ञ का फल शिव महापड़ ग्रंथ की पूजा से मिलता है। इसी से हमारे ग्रंथों की हम पूजा करते हैं। ये भगवान व्यास ने सब कुछ कहा। एत शिव पुराणम् हि योग भक्त्यार्चने सदा दिने दिने अश्वमेधस्य फलम् प्राप्तो संशय कोई संशय नहीं। कभी किसी के मन में कोई संशय हो सकता है कि इतना बड़ा को यज्ञ करें और इतने बड़े यज्ञ का फल सिर्फ इस ग्रंथ की पूजा करने मात्र से, इसलिए कह दिया न संशय। क्योंकि भगवान व्यास जी जानते हैं कि मनुष्य संशयशील प्राणी है, अनुसरणीय प्राणी है, अनुकरणीय भी प्राणी है। एक मनुष्य का निजी लक्षण है दूसरों को जैसा करता है वो। अच्छे लोगों के जैसा करे तो महाजन गतासा पंथा, महापुरुषों के जैसा करे तो दुनिया हमारी बन जाती है, लेकिन ऐसे बहुत कम लोग होते हैं। दूसरों के जैसा करने का एक भाव रहता है, इसलिए अनुसरणीय प्राणी अनुकरणीय प्राणी है, संशयशील प्राणी। इसलिए कहा इसमें कोई संशय नहीं, श्रद्धा से आप स्वीकारिए कि दिने दिने अश्वमेधस्य फलम प्राप्नोति, इतने बड़े यज्ञों का फल मिलेगा। और कहा गायन्तयो अहर्निशम, दिनों रात शिव महापड़ ग्रंथ का गायन करते हैं, देव इंद्र पुरोगमः, देव समूह के साथ इंद्र उपस्थित रहता है। क्यों? जो दिन रात शिव महापड़ ग्रंथ का गायन करते हैं उसकी सेवा करने के लिए उपस्थित रहता है। सप्त संहिता मादरात, सात संहिता के साथ शिव महापड़ ग्रंथ का जो पाठ करता है परिपूर्ण पठे दस्तु तो स जीवन मुक्त उच्चते। ये मनुष्य जीवित होते हुए भी उस मनुष्य को मुक्त समझना चाहिए। मुक्ति के लिए कोई साधना उपासना अनुष्ठान उससे हो सके न हो सके कोई बात नहीं, लेकिन एक बार जो शिव महापड़ ग्रंथ का
पारायण करते हैं, पहली पंक्ति से लेकर अंतिम पंक्ति तक, प्रथम श्लोक से लेकर अंतिम श्लोक तक जो पाठ करते, उसके लिए कहा स जीवन मुक्त उच्चते, वो मनुष्य जीवित है लेकिन इस मनुष्य को मुक्त समझना चाहिए, परिपूर्ण संपूर्ण। भले ग्रंथों का पाठ करे नहीं करे, लेकिन पुस्तक हमारे जीवन का श्रेष्ठ मार्गदर्शक है। मस्तक के विचारों को अंकुश में रखने के लिए पुस्तक श्रेष्ठ शस्त्र भी है, शास्त्र भी है। इसलिए पढ़ना बहुत आवश्यक है। जीवन में हम पुस्तक प्रेमी बने, अच्छे अच्छे पुस्तकों का संग्रह भी करें, और इस युग में तो हर क्षेत्र के लिए बहुत सारी बुक मिलती है मोटिवेशन के लिए। कोई भी क्षेत्र में आप है, वाणिज्य में है, व्यापार में, खेती में, कहीं भी है आप, सभी क्षेत्रों में मार्गदर्शन करने वाले श्रेष्ठ पुस्तक हैं। आज मोटिवेशन वक्ता भी बहुत हैं, जिन क्षेत्र में परफेक्ट बोल सकते हैं लोग, और बहुत कुछ मार्गदर्शन कर सकते हैं। आजकल बहुत सारे शिविर भी होती हैं हेल्थ के लिए। हमारी मोटा दड़वा में कथा थी तो बहुत सारी शिविर रखी जाती थी, आज हेल्थ के बारे में, आरोग्य के बारे में, क्या खाना चाहिए, सुबह में हमारा भोजन कैसा होना चाहिए, दोपहर का भोजन कैसा होना चाहिए, शाम के समय क्या खाना चाहिए, किस ऋतु में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, उसके बारे में पूरा मार्गदर्शन करते हैं। और हमारा सबसे बड़ा धन हमारा आरोग्य है। जो आरोग्य नहीं है तो हम सबसे बड़े कंगाल, हम भिखारी हैं। और आज वर्तमान युग में बहुत लोगों के पास आरोग्य नहीं है, इसलिए आरोग्य को ठीक नहीं करके अन ही औषधि है। क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, वो बहुत महत्व की बात है। इसलिए आरोग्य के बारे में सतर्क रहना चाहिए। और आजकल बहुत हमारे किसान, बहुत खेडूत लोग धीरे धीरे ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं, दवाई का त्याग कर रहे हैं, विलायती खातरों का त्याग करके गाय के गोबर में से बना हुआ खाद खेत में डालकर कुछ अच्छी दिशा की ओर जा रहे हैं। और आज दुख की बात है, आज 25 साल, 30 साल, 35 साल का युवक और युवती गैस और एसिडिटी से पीड़ित हैं। छोटे छोटे आज बच्चों को डायबिटीज है, आंख कमजोर है। भले देश हमारा प्रगतिशील है लेकिन मनुष्य रूप से ग्रस्त होता जा रहा है। बहुत सारी संस्था इस पर काम करती हैं, तापमान बढ़ता जा रहा है, वृक्ष लगाने का काम हो रहा है। इस साल कह दिया कि 50 तक पहुंचेगा तापमान, चिड़िया मर जाएगी। अभी से लोग काम कर रहे हैं जंगल में, पक्षियों के लिए पानी की व्यवस्था कर रहे हैं। बहुत सारे संस्था वृक्ष लगाने का काम कर रहे हैं। हमने भी कल कथा की मोटा दड़वा में पूर्ण किया तो हमने कहा इतनी बड़ी जनसंख्या थी, इतना बड़ा समूह था, मैंने कहा आप कुछ भी जीवन में ना कर सको, न मंदिर बना सको, न विद्यालय, न विश्वविद्यालय, न शिवालय, न देवालय, न जिनालय आपसे हो सके, कुछ भी नहीं हो सके। तो कम से कम आपने भाव से कथा सुनी है और आज कथा का विराम है और गिरी बापू को कुछ दक्षिणा देना चाहते हैं। हम दिल से, हृदय से हाथ जोड़कर हम आपके पास भीख मांगते हैं, कथा पूर्ण होने के बाद कथा की याद में एक वृक्ष लगाओ, बड़ा जंगल बन जाएगा, इतने लोग एक एक वृक्ष लगाएगा, कितना बड़ा काम हो सकता है। फॉरेस्ट जंगल खाता वाला काम करे ना करे, लेकिन हम लोग काम करेंगे तो बहुत कुछ हो सकता है। और वहां मोटा दड़वा के आसपास बहुत सारे खेत में बहुत सारे कुछ जलाते हैं खेत को खाली करने के लिए। तो मैंने कहा जो धरती माता अन्न देती है, जो धरती माता हम सबको जीवन देती है, कि धरती को कभी जलाना नहीं चाहिए। मैंने कहा और कुछ उपाय निकालो। जो खेती को जानने वाला जो पेशालिस्ट है उसको पूछो खेती के लिए हम क्या करें, और ऊपर खेत को जला देते हैं। हमारे शीतल आश्रम है अमरेली में, तो एमना छोकरा भूपत भाई ने बता बहुत आया, बहुत सत्कार मैंने संस्कारी माणस हो, એટલે એમના બાપા ને દલુબેન મે પૂછ્યું કે આ તમારા છોકરામાં આ બધું ક્યાંથી ઉતર્યું એમ, તેને કહ્યું બાપુ હું તો ખેડૂત માણસ છું, બહુ પુણ્યદાન તો નથી કર્યું, ખેતી કરી છે પણ મારા જીવનમાં મેં ખેતરનો સેઢો નથી સળગાવ્યો કોઈ દિવસ,
ખેતર નો શેઢો નથી સળગ્યો, કારણ કે ખેતર નો શેઢો સળગાવે ને એટલે કેટલા જીવ જંતુ મરી જાય, તડ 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 તડ. મેં કીધું મારા ખેતરમાં દીહવાળી નથી મૂકી, અજાણતા થયું હોય કોઈ પાપ કર્મ, બાકી જાણતા તો કોઈ એક જીવડું પણ મેં નથી માર્યું. અને આપણું પુણ્ય આપણા દીકરા દીકરીઓમાં દેખાતું હોય છે. તમારે ગ્રંથો મેં બહુત કુછ બાતે કહી હૈ, એક ભી બાત નહીં છોડી હૈ. તો પ્રસન્નતા સે પ્રસન્નતાપૂર્વક શિવ મહાપણ ભગવાન કો પ્રણામ કરતે હુએ શિવ મહાપણ ગ્રંથ કો સમજને કામ પ્રયાસ કરેંગે. શિવ મહાપણમ તિલકમ ખલુ સતપુરાણમ, એ શિવ મહાપણ ગ્રંથે તિલક સમાન શ્રેષ્ઠ હૈ, સર્વોપરી હૈ. ઓર સનાતની પરંપરા મેં હમ સભી જાનતે હૈ કે કિતને સોને ચાંદી હીરે મોતી કે આભૂષણ હમને પહેને હૈ, સુંદર બહુત કિંમતી વસ્ત્ર હમને ધારણ કિયે હૈ, લેકિન ભાલ મેં તિલક નહીં હૈ તો સબ કુછ વ્યર્થ હૈ. તિલક હમારી પરંપરા હૈ, ઋષિ મુનિયો કી પરંપરા હૈ, હમારી સનાતની પરંપરા. ભાલ મેં તિલક, કુમકુમ કી બિંદી, વૈષ્ણવ હૈ તો વૈષ્ણવ, શિવ હૈ તો શિવ, સબકે અલગ અલગ સિમ્બોલ લગાયે જાતે, ઇસલી તિલક કી મહિમા હૈ. ઇસલી ભગવાન વ્યાસ ને કહા શિવ મહાપણ ગ્રંથ કોઈ સામાન્ય ગ્રંથ નહીં હૈ, એ સભી ગ્રંથો મેં તિલક સમાન, ઇસમે સત્ય વસ્તુ ભરપૂર ભરે. શિવ મહાપણમ તિલકમ ખલુ સતપુરાણમ, શિવમ પુરાણમ તિલકમ ખલુ સતપુરાણમ. સત્ય સે ભરા હુઆ ગ્રંથ હૈ ઓર વેદ સંમત હૈ. થોડી સી સમજને કે બાદ સમજાને કે લે બાત થોડી સી ઉલટ સુલટ કરકે, ઇસમે કોઈ વેદ કા વિરોધ નહીં હૈ, વેદ સંમત ગ્રંથ હૈ. વેદાંત વેદ રિદ સપર જો સજે તુહર કો કાર્ય, વેદાંત વેદ રિદ સપર વસ્તુ ગીતમ યો વૈ પટેશ શૃણુયા પરમાન. આદરપૂર્વક જો સુને કે આદરપૂર્વક ઉસકા શ્રવણ કરેગે ઉસકે લિયે કહા શંભોરિય સહી લભે પરમાવતિ મૈ. જો કોઈ સુનતા હૈ જો શ્રવણ કરતા હૈ ઉસકી ગતિ ને ઉસકી પરમ ગતિ હોગી, ઉસકી કામના ઉસકી મનોકામના પૂર્ણ હોગી. શંકરજી ઉન પર આદર કરેંગે, મહાદેવ ઉનકા સન્માન કરેંગે. इसलिए हम सब हमारे भाग्य की सराहना करें कि हम सब भगवान महादेव की कथा सुनने के लिए यहाँ उपस्थित हैं. हमारा मन भगवान महादेव को समर्पित करते हुए श्रद्धा और भक्ति के साथ भगवान महादेव की महिमा हम सब श्रवण करते हैं. भगवान महर्षि वेदव्यास जी ने सुत पुराण के मुख में शब्द रखकर और शयनक जी के मुख में शब्द रखकर, शयनक जी सुत पुराणे के आगे जिज्ञासा प्रकट करते हैं. हे सुत सुत महाभाग धन्य स्तम परमार्थ वित्तम, जगत का हित करने वाले, जगत के परमार्थ करने के लिए आप अद्भुत कथा सुनाओ. श्राविता कृपया हीन, सभी ऋषि मुनियों ने प्रयाग तीर्थ में कहा है, सुत पुराणे को महाभाग्यवान कहा है. महाभाग्यवान क्यों है? क्योंकि महादेव की कथा है. श्रीमद भागवत कथा हो, पुराणों की कथा हो, इसमें महाभाग्यवान शब्द बहुत मिलता है. महाभाग महाभाग पर महाशब्द तो महादेव के साथ निरंतर जुड़ा रहता है. शंकर जी को हम देव नहीं कहते, शंकर जी को हम महादेव कहते हैं. महादेव की पूजा को हम पूजा नहीं कहते, महापूजा कहते हैं. शंकर जी की आरती को आरती नहीं, महाआरती कहते हैं. महादेव के प्रसाद को प्रसाद नहीं, महाप्रसाद कहते हैं. शंकर जी की रात्रि को रात्रि नहीं कहते, शंकर जी की महाशिवरात्रि कहते हैं. और कथा सुनने से पुण्य नहीं मिलता, कथा सुनने से महापुण्य मिलता है. अरे कथा सुनने वाला कोई भाग्यवान नहीं, महाभाग्यवान है. और कथा अद्भुत नहीं, महाअद्भुताम कथाम. अरे सभी बात महाशब्दों से प्रारंभ होती है, चूंकि महादेव की कथा है. इसलिए कहा हे सुत सुत महाभाग, सुत सुत महाभाग धन्यस्तवं परमार्थवित. जगत का हित और मंगल करने वाली भगवान की कथा आप कहियो, आप सुनाइए.
अद्भुत देयम् कथा दिव्या श्राविता कृपया श्राविता कृपया हम सब पर कृपा करके महादेव की आप कथा कही है, ऐसा भाव प्रकट किया है। अब शुद्ध पुराण जी सभी महात्माओं को महादेव की कथा कहने का प्रयास करेंगे और अब हम शिव कथा का प्रारंभ करेंगे। इससे पहले एक दो मिनट के लिए मंगल भवन अमंगलहारी उमा सहित जहि जपत पुरारी। उमा के साथ महादेव जिनको याद करते वो कौन है? श्री हरि है, विष्णु भगवान है, राम जी है, कृष्ण है। इस चौपाई में प्रार्थना की है कि हे श्री हरि भगवान श्री राम हमारा मंगल करे। मंगल भवन, भवन मतलब शरीर, इसमें अमंगल है। अमंगल कौन है? राग द्वेष ईर्ष्या लोभ मोह ममता काम क्रोध अदेखा बदले का भाव, भगवान उसको दूर करो। मंगल भवन, ये भवन तो बड़ा मंगलमय है। अमंगल हारी, इसमें से अमंगल को हटाओ। किसको कहा है? श्री हरि को कहा है। हमारा मंगल करो भगवान। ये चौपाई एक बार बोलने के बाद तीन बार भगवान नारायण को याद करने की महिमा है। ये महात्माओं का मत है। सुबह में उठकर बोले, शाम को सोते समय बोले, घर से बाहर निकलते समय बोले, यात्रा के प्रारंभ में बोले, टू व्हील फोर व्हील स्टार्ट करते हुए बोले, ऑफिस खोलते हुए बोले, कभी भी बोल सकते हैं। मंगल भवन अमंगल हारी उमा सहित जहि जपत पुरारी। ओम श्री नारायण, ओम श्री नारायण, ओम श्री नारायण, तो सर्व हमारा मंगल होगा। ऐसा एक मंतव्य है, महापुरुषों मंतव्य, महापुरुषों का मंतव्य है। इसलिए भाव से और आदर के साथ साथ में बोलेंगे हम। Yeah.
बांधो बांधो हम बड़ा रिकॉर्डिंग में सारो आवत छे अहिया जाऊं दी मजा ना आवे जाऊं दी मैं खिली ना सके माइक એવું જો કે માઈક માં બોલનારો માણસ માઈક ને ભૂલી જાય અને આજે કેટલા વર્ષો થયા Shiva.
व्यास जी ने कहा, तवेव जीवनम धन्य। कौन? जिनके हृदय में महादेव के प्रति भक्ति है, जो महादेव की कथा का श्रवण करते हैं, उसके लिए कहा उसका जन्म लेना सफल है। जन्म सफलम जीवन धन्यम। कितनी सुंदर सुंदर बातों शिव महाप्रण ग्रंथ ने निर्कही छे। आ त्रण कलाक बेसवू कई नानी बात नहीं, जीवन की बहुत मोटी उपलब्धि है भाई। एर कंडीशन रूम छोड़ी ने आ गर्मी ताप नी अंदर बेसवू आना थी मोटो तप क्यों हो सके छे? हमारे तो रोज कथा करवानी, आप आटली बधी सुख साहेबी ने सुविधा छोड़ी ने तमे जे आ गर्मी नी अंदर बैठा छो, ये तप छे, साधना छे। इसलिए कहा तवे जीवनम धन्य। महादेव की कथा श्रवण करना सफलम जीवितम, जन्म लेना सफल है, ऐसा भगवान व्यास जी ने कहा। आज पहला दिन है इसलिए ऐसा सब कुछ है। कथा सुनना, कथा सुनना, कथा सुनना। कथा के बारे में शिवपुराण ग्रंथ में तो कथा के प्रारंभ में वक्ता और श्रोताओं के लिए नियम इतने कठिन दिखाए हैं। धरती पर सोना, मौन रहना, ये नहीं खाना, ऐसे रहना, ऐसे व्यवहार करना, ऐसे उनको स्पर्श नहीं करना, ऐसे उसका मुख नहीं देखना, ऐसी बहुत सारी बातें वक्ता और श्रोताओं के लिए। क्योंकि मन को ठीक करने के लिए हमारा मन परमात्मा में समर्पित हो जाए, शिव चरणों में हमारा मन लग जाए, इसलिए बहुत सारे उपाय बताए हैं। लेकिन ये सब कुछ तो हम अनुसरण नहीं करते, इसलिए हमारे लिए सबके लिए भगवान व्यास जी ने कहा है, जो कथा सुनते हैं, जिनके हृदय में महादेव के प्रति कोई आदर है, महादेव के प्रति भक्ति है, व्यास जी ने हमारे सबके लिए कहा है, तवेव जीवनम धन्यम। दान संपत्ति वैभव बहुत कुछ मिल गया, बहुत कुछ सुविधा मिल गई, उसके लिए नहीं कहा है कि तेरे पास बहुत सारे जमीन है तू धन्य है। नहीं नहीं, कभी नहीं। वो तो पुरुषार्थ और कर्मों का फल रहता है। आज आपने मेहनत की तो कल आपका भाग्य खुलने वाला है, और पहले आपने कुछ पुरुषार्थ मेहनत की होगी तो आज आपका भाग्य है आपके पास। हमारे भाग्य के विधाता कौन? हम स्वयं हैं। कठोर पुरुषार्थ, बुद्धि और ईमानदारी, पवित्रता के साथ किया हुआ पुरुषार्थ ये भाग्य को खोलने के लिए सुवर्ण की चाबी है। ईमानदारी से, बेईमान से नहीं, पवित्रता पूर्वक, बुद्धि पूर्वक, योग्य दिशा में किया हुआ पुरुषार्थ आज न तो कल आपका भाग्य खोलने का ये प्रयास है। इसलिए कथा सुन रहे हैं उसके लिए कहा जीवनम धन्य। तवेव जीवनम धन्यम, तवेव जन्म सफल। जो भगवान महादेव की कथा सुन रहा है उसके लिए कहा जन्म सफल हो गया। और क्या कहते भगवान व्यास जी? आपके जननी को मैं प्रणाम करता हूं, जन को, पिता को मैं प्रणाम करता हूं। कौन? व्यास जी स्वयं बोलते हैं। किसके लिए? हो धनपति वैभवशाली उसके लिए नहीं है जो भगवान की कथा में बैठकर, परमात्मा की कथा सुनकर, ईश्वर में जो अपना मन समर्पित करता है, उसके लिए कहा है जननी धन्य। तवेव जन को भगवान व्यास ने हम सबको तो प्रणाम किया, धन्यता दी, लेकिन माता पिता को भी याद किया है। जो भगवान की कथा सुन रहा है उसकी मातोश्री धन्य है, उसके पिताश्री धन्य है। कितनी सुंदर बात है। तवेव जन को धन्य, तवेव जन को धन्य। और व्यास जी ने यह भी नहीं बोला उसके पूर्वजों को मैं प्रणाम करता हूं, जिनके पूर्वज में से कोई न कोई पुण्य उदित हुआ है और आज परिवार में से कोई कथा सुन रहा है, इसे हमारे कुल को भी धन्यता दी है। हमारे दादा, परदादा, पूर्वज बहुत सारे हमारे जो पूर्वज रहे हो गए उसको भी भगवान व्यास ने कहा है वो भी धन्य है, उसको मैं प्रणाम करता हूं।
क्या कथा की गरिमा रही होगी। हमारे कुल को भी याद किया भगवान व्यास जी ने, जो महादेव की कथा श्रवण करते हैं, जिनके हृदय में महादेव के प्रति भक्ति है, महादेव के प्रति जिनके हृदय में आदर है, उसके कुल को कहा है। तवेव कुलं मुत्कृष्टं सत्यं सत्यं न संशय। कोई संशय नहीं है, मैं प्रणाम करता हूं। किसको प्रणाम करता हूं? जिनके हृदय में महादेव के प्रति भक्ति। कटलो खराब बागेला जो तो करे तेज ऊपर बेन हांबड़ो करो तो नहीं। यत सदा शिवे भक्ति दृशि त्वयि राजति, दृशि त्वयि राजति। जिनके हृदय में महादेव के प्रति भक्ति है, जिनके हृदय में शंकर भगवान के प्रति भक्ति की अंकुरित हुई, उस पवित्र मनुष्य को मैं प्रणाम करता हूं, उसके माता पिता उसके पूर्वजों को मैं प्रणाम करता हूं, जिनके हृदय में महादेव के प्रति भक्ति है। ऐसी तो बहुत सारी बात शिवपुराण ग्रंथ में कही है। तो शिव महापुराण ग्रंथ के प्रारंभ में महात्म्य कथा है, किसने कथा सुनी और किसके जीवन में क्या घटना हुई। आसित किरात नगरो ब्राह्मणो ज्ञान दुर्बल। एक ब्राह्मण था किरातों के नगर में, वो ज्ञान से दुर्बल था। और हमारी सबसे बड़ी दुर्बलता है ना समझी, ज्ञान का अभाव, विद्या का अभाव। ब्राह्मणों ज्ञान दुर्बल है। दरिद्रो रस विक्रेता, रस का व्यापारी था, विक्रेता। देव धर्म पर अमुखा, देव धर्मों से विमुख उनका जीवन था। जन्म से ब्राह्मण था लेकिन ज्ञान से दुर्बल था। किसी को अंग भंग है, किसी को हाथ नहीं, आंख नहीं, पैर नहीं, उसको कभी दुर्बल नहीं समझना चाहिए। दुर्बल उसको कहा जाता है जिनमें कोई समझ नहीं है, ना समझे है, ज्ञान और विद्या का अभाव है, उसको दुर्बल कहा है। नाम तो बड़ा है देवराज, अरे नाम नो मोह छूट्यो, नाम में शू रहेलो छे। गुलाब ने कोई पण नाम थी बोलाओ, खुशबू तो तेनी तेज है, नाम में शू रहेलो छे। नाम तो बड़ा देवराज था, उसके माता पिता वृद्ध थे, ब्राह्मण और ब्राह्मणी, लेकिन महादेव के परम भक्त थे वो। और भगवान शिव जी को कभी शिकायत नहीं की कि मेरा बेटा मदिरा पान कर रहा है, मेरा बेटा जुहा खेल रहा है, मेरा बेटा मांसाहार कर रहा है। भगवान को कहते हैं, भगवान कोई हमारे कर्मों का फल होगा। शिवालय कहते हैं, ये शिवालय है, मंदिर नहीं है। देवराज के मन में हुआ, पूरा जीवन निकल गया, कभी मैं देवालय नहीं गया और कभी मैंने शिवालय को देखा भी नहीं है। और आज वृद्ध देवराज पूरा जीवन पाप कर्म कुकर्म किया है, मदिरापान मांसाहार किया है, बहुत कुछ कुकर्म किया है। ऐसा पापी देवराज, रोगिष्ट देवराज, वृद्धावस्था में, बुढ़ापा में वहां शिवालय के नजदीक आया। तो कोई ब्राह्मण देवता सुंदर भगवान की कथा गा रहा था, किसी को पूछने लगा कि ये क्या कर रहा है। किसी ने कहा कि भाई वृद्ध, ये शिव जी का शिवालय है, ब्राह्मण देवता शिव महाप्राण कथा का गायन करते हैं और सभी महादेव के अंश हैं, रुद्र एव न संशयः, ये सभी शिव जी के ही रूप हैं और महादेव की कथा का श्रवण कर रहे हैं। देवराज के मन में हुआ कि जीवन मेरा बीत गया, कभी मैंने कथा नहीं सुनी, कभी मैं सत्संग में नहीं गया, चल यहां जाकर बैठ जाओ तो कुछ भोजन मिलेगा, कुछ प्रसाद मिलेगा, कुछ खाने के लिए मिल जाएगा, कथा में कोई भाग एक एक पल उसका मूल्य कोई चुका नहीं सकता। इसलिए जीवन को गहरे से गंभीरता से समझने का प्रयास करें। इसलिए शिव जी ने कहा है, मनुष्य धन्य है जो मौन रहता है। शिव जी ने बहुत सारे व्रतों की श्रृंखला शिवपुराण ग्रंथ में कही है, लेकिन मौन शिव जी को बहुत प्रिय है। लेकिन जो शिव जी को प्रिय है वो हम नहीं रहते, हम बोलते रहते हैं मौन रहिए। शिव जी को क्या प्रिय है? मौन प्रिय है। शिव जी को क्या प्रिय है? शांत प्रिय है, शांति प्रिय, शांत रहो, भीतरी और बाहरी सब तरह से शांत रहिए। और क्या
मिठी वाणी बोलिए, मधुर वाणी, शब्द संभाल कर बोलिए, शब्द को आतन पाओ, एक शब्द औषध करे, एक शब्द करे घाव, चढ़े पड़े मानवी जिब बड़े, इसलिए बोलने में बहुत सावधानी रखिए। चौथी बात, किसी गंदी बात करनी, गंदी बात सुननी भी नहीं है। पांचवी बात, निर्व्यसन और शुद्ध शाकाहारी रहे, ये हो गए पंचायत हमारी। मौन आज से शुरू करें, चलो मौन रहेंगे, हम शांत रहेंगे, मिठी वाणी बोलेंगे, सामने वाला कितना ही कटु शब्द बोले लेकिन आप मौन रहे और बोले तो मिठी वाणी बोले। किसी की गंदी बात सुनने के लिए कान नहीं दिए, भद्रम कर्ण विष्णु याम देवा, मधुर मधुर श्रेष्ठ भद्र भद्र बात सुनने का ये कान दिया है, अच्छा सुने, अच्छा बोले, किसी की बुरी बात करनी नहीं, बुरी बात सुननी भी नहीं है, शुद्ध शाकाहारी रहे। भोजन हमारा ऐसा होना चाहिए, भोजन पर तुलसी पत्र होना चाहिए, ठाकुर को अर्पण किया होगा भोजन, ऐसा भोजन कर जहां वहां जहां तहां किसी के हाथ का भोजन करे, नहीं नहीं कभी नहीं। इसलिए आज से पांच बातों का अनुसरण करना प्रारंभ कर दीजिए, आज से मौन हो जाइए, शाम से पता लगना चाहिए घर के सदस्यों को उसने कथा सुन ली, कल से पता लगना चाहिए कि दादी में दादा में कुछ फर्क हो रहा है, मौन हो गए, कोई बहन कथा सुन रही है, कोई पत्नी कथा सुन रही है तो पत्नी पति बोलने लगा कि कथा सुन रही है, मौन होगी, मिठी वाणी बोलने लगी, पति कथा सुन रहा है तो पत्नी को पता लगना चाहिए को कथा सुन रहा है, मौन हो गया, मिठी वाणी बोलने लगा, वाणी वर्तन में बदलाव होने लगा। कथा क्या है? जीवन को अपडेट करने के लिए, जीवन को परिवर्तन करने के लिए कथा है। पुण्य मिले ना मिले क्या पता, न पुण्यम न पापम न संख्यम न दुखम न कुछ भी नहीं, ये सब हमारे मन का रोग है, लेकिन जीवन को बदले। कपड़े तो रोज बदलते हैं हम, कपड़े बदलने से कुछ नहीं होगा, लेकिन अपने स्वभाव को बदले, अपने व्यवहार को बदले, अपने जीवन को बदले। कथा किस लिए है? इतना बड़ा खर्च, इतना बड़ा तामझाम को कम खर्च है, इतना बड़ा पंडाल, इतना बड़ा भोजन व्यंजन, क्या क्या, और ये व्यवस्थापकों ने आयोजकों ने कितने महीनों से मेहनत, कितने दिनों से लगातार दिन रात सोए नहीं, बैठे बैठे मीटिंग करते रहते, ये करेंगे ये करेंगे, पार्किंग कहाँ, भोजन कहाँ, मेहमानों को कहाँ बैठेंगे, मेहमानों की बैठक की व्यवस्था कैसे होगी, सभी शुरू था तो पहला दिन है, लेकिन सबको ठीक ठाक रखना। लेकिन यहाँ इस कथा में इतनी सुंदर सुविधा व्यवस्था है, और एक बात तो मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत कम कथा में होती कथा मैनेजमेंट, कथा को कैसे ठीक से करे, यहाँ जूता घर भी रखा है, जूते की सारवा मूल होनी चाहिए। एक महात्मा जी ने आश्रम में कहा था कि लाखों लोग आते थे, सबके लिए भोजन सब व्यवस्था, तो मैंने पूछा कि बापू जी कथा आपने की, तो कथा में से कुछ सार तत्व रहा, तो कहा बहुत सारे जूते, एक ट्रक भर के जूते पड़े रहे, नहीं रहता, इसलिए ये मुझे बहुत व्यवस्था अच्छी लगे। और जूते घर में जो सेवा कर रहे हैं उसको मेरा बहुत हृदय से प्रणाम, क्योंकि ये बहुत बड़ी सेवा है, क्योंकि व्यक्ति कथा में बैठते हैं तो उसका मन जूते में रहता है, बूट चप्पल में मन रहे के बूट भर बूट में मन रहे, उसको कथे कथा मैनेजमेंट कैसे व्यवस्था होनी, टेज कैसा होना चाहिए, मेहमानों की, सज्जनों की, संतों की बैठक व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, किसको भोजन की कैसे व्यवस्था होनी चाहिए, कैसे परोसना चाहिए, कैसे भोजन करना, कथा मैनेजमेंट ये भी होना चाहिए। तो बहुत नहीं कहते कहते हुए चलो, 6 बज गया, 10 मिनट की देर है, आज माइक में इतना मजा नहीं आ रहा है, इसलिए डाक डम्बरू आज मैं नहीं कराऊंगा, कल कराएंगे हम, आज मेरे बोले के सहारे भाव से और आदर के साथ सुंदर हमारा सप्ताह एक शिव शंकर डमरू वाले, मेरे भोले के सहारे, शिव शंकर डमरू वाले, मेरी कन्हैया सागर से तो पार लगा दे, मेरी कन्हैया सागर से तो पार लगा दे, मेरे भोले के सहारे, शंकर डमरू वाले, मेरे भोले
शंकर डमरू वाले मेरे भोले के सहारे, शिव शंकर डमरू वाले मेरे नैया तो मेरी नैया सर से तो मेलडी के सानिध्य में सुंदर और दिव्य भुवाश्री जगदीश भाई के तप फल से और आप सभी के पुरुषार्थ सहयोग से सुंदर और दिव्य शिव महापण कथा का आयोजन हुआ है। एक एक वस्तु का सुंदर ध्यान रखा है, इतने दिव्यता से भरपूर, कुछ भी कमी नहीं। इसलिए कथा आयोजक, कथा स्वयं सेवक, कथा के जजमान श्रीयों, कथा के व्यवस्थापक, कथा आयोजक सबका मैं गिरिबापू हृदय से धन्यवाद करता हूं। इतना सुंदर व्यवस्था, कोई कमी नहीं। लेकिन गर्मी तो लगेगी, गर्मी के दिन है, इसमें तो कुछ हम और आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन सुविधा बड़ी सुंदर है, एकदम शार्पनेस। जिनका मंडप पंडाल है उसको भी बहुत बहुत हृदय से धन्यवाद। नाम तो मुझे याद नहीं,
लेकिन बहुत सुंदर पंडाल मंडप बनाया आपने, इतनी सुंदर सुविधा व्यवस्था, इतने सुंदर वृक्ष, इतने सुंदर साफ सुथरा, बहुत सुंदर, अति सुंदर, अति सुंदर। और जहाँ भोजन करने के लिए महाप्रसाद के लिए जाएंगे वहां भी इतना सुंदर साफ सुथरा सुंदर सुविधा व्यवस्था है। इसलिए मैं कल नाम पूछ लूंगा, लेकिन बहुत सुंदर मंडप पंडाल बैठक व्यवस्था, भुवाश्री को बहुत हृदय से हमारा प्रणाम। पार्थ भाई मंडप वालो, पार्थ भाई, पार्थ भाई, पार्थ भाई नो मंडप छे, प्रार्थना का पार्थ भाई, पार्थ क्या से छे आम कथा में छे। खूब खूब एमने ताली ओडे आपणे आशीर्वाद आपे के भाई बहुत सुंदर व्यवस्था करी छे, अति सुंदर, अति सुंदर। आओ भगवान ने आरती उतारी है, मंच पर वधारिए, आरती लेकर यहाँ आ जाए और शिव महाप्रभु भगवान की आरती करेंगे। आरती करके हम प्रार्थना करेंगे, जय जयकार करेंगे और आरती पूर्ण होने के बाद हम सभी यहाँ महाप्रसाद लेने के लिए प्रयाण करेंगे। और महाप्रसाद में खाओ मन भर, बगाड़ो नहीं कण भर, एक एक अन्न ये ब्रह्म है, इसलिए भोजन कर जो पण थोड़ो पण थाळी में बगाड़ न थाय, खूब काळजी राखजो अने तमारा पहला कोई ने भोजन मळे वो भाव राखजो, जेथी करीने सौ ने समयसर प्रसाद मळे। तो आइए शिव महाप्रभु भगवान की आरती करेंगे और एकदम संक्षिप्त आरती करके प्रार्थना करेंगे भाव से आदर के साथ। कर और आरती कीजे शिव महापुरा, आरती कीजे शिव महापुरा, शिव पुराण की महापुराण की, शिव पुराण की महापुराण की, आरती कीजे शिव महापुरा, आरती कीजे शिव महापुरा, आनी रा
मंगलाय तनो सर्वमंगल मंगल श्री सर्वार्थसाधि शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणे नमोस्तुते मंत्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेशं यत्पूजितं मायादेव परिपूर्णं तदस्तु भूर्भुवस्व श्री सांब सदाशिव महारुद्राय प्रार्थना पूर्वक नमस्कार त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं पूर्वारुकमेव वंदनां मृत्यु मृत्युंजय महादेव त्राहि मम शरणं जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितं कर्म बंधन कृष्ण लाल हनुमान जी महाराज सद्गुरु भगवान गौ माता भारत माता मेरड़ी माता सोमनाथ महादेव भाड़नाथ महादेव नमहं पार्वती पतये हर हर महादेव। जहां बैठे हैं जहां खड़े हैं वहां से भगवान को आरती दीजिए। जिनके पास आरती नहीं है मन से भगवान को आरती अर्पण करें और मन से आरती आप ग्रहण कर लीजिए। आप सबके लिए शुभ प्रार्थना करता हूं, आपके परिवार में सुख शांति रहे, आपका आरोग्य रहे और महादेव का आशीर्वाद रहे। धन्यवाद। कथा को मैं विराम देता हूँ, कल 3 बजे फिर मिलेंगे। और आप सबके लिए महाप्रसाद की व्यवस्था है, इसलिए कोई भी मन अपना छोटा ना करें, सबके लिए भोजन प्रसाद की व्यवस्था है। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय, ओम नमो नारायण, भारत माता की जय। कल 3 बजे फिर मिलेंगे। अभी सुबह में मिलने के लिए कोई नहीं आएंगे, हम जब कहेंगे तब सबको हम व्यक्तिगत मिलेंगे, अभी किसी को मिलने के लिए नहीं आना है। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।